three journals. So I hope all the participants here, they enjoyed that session and they were benefited. So can I start with a small feedback of on that session? If there is any query, so we can continue with that, or I will start with this particular session of journal finding also. Participants and the scholars, if any query related to the predatory journals or related to it, unka kuch bhi, if they want to clear, they can ask from Saurabh Mittal, sir. Okay, so if there is no chat, it means that everything is good. So Pritam Singh ji is having some query. You may please write in chat. Yeah. How can I find out a quality journal? So that is the question that I'm going to answer today. So the whole of the session will be focused on finding the good quality journal and the right journal for your publication. Okay, so as ma'am gave an introduction of myself and the session also, so we will be focusing upon how to select the right journal. So when I say the right journal, there are two parameters to it. Number one, whether the journal itself is authentic or not. Second, does the journal meet with my publication or not? Because your effort that you have put for writing a particular research paper, that will be like 6 months work or maybe 1 year work. And if you are actually submitting your paper, you are now waiting for the reviews, you are waiting for the final answer from the editor. And after 6 months or so, if you get a reply that, sorry, that your paper is not matching with the scope of this journal, or we are not accepting any research paper with this particular criteria or this particular domain or this kind of references, so it will actually become very, very demotivating for the researchers. So it is very, very important to identify the right journals to target, and then finding out the metrics which are important for the researchers. So, because I am publishing into both the science as well as management departments, so I would be focusing my discussion on that, but more or less it will be applicable to all the areas. So we will be starting with the journal aim and scope, then we'll move on to identifying the similar articles and journals, open access, peer review, publication charges. We'll be talking about what are the qualities of a good journal, online journal finder, and some talk on the predatory journals so we can make during the discussion. And finally, I will take your questions and answers. Okay, sir, please Hindi mein bhi samjha dijiye. Bilkul. तो यहाँ हमारा जो प्रेजेंटेशन है, यहाँ हम ये चेक करेंगे कि हमने जो कुछ लिखा, अपना रिसर्च पेपर जो लिखा है, तो उस रिसर्च के लिए सही जो उपयुक्त जर्नल कौन सा होगा. तो जर्नल का आपको ये देखना पड़ेगा कि जर्नल पहली बात तो ऑथेंटिक हो, फ्रॉड जर्नल ना हो, जिसके बारे में हमने पिछली वर्कशॉप में बात की थी. बिकॉज रिसर्च स्कॉलर्स को बड़ा टारगेट करते हैं आजकल ये जो क्रिमिनल लोग हैं, ये दे विल अप्रोच यू विद ऑल काइंड्स ऑफ ऑफर्स कि हम आपको एक महीने के अंदर पब्लिश कर देंगे, इजी रिव्यू प्रोसेस है, पीयर रिव्यूड पेपर है, इम्पैक्ट फैक्टर हाई फाई आपको बता दिया. बट अल्टीमेटली व्हाट इज हैपनिंग दैट द जर्नल इज एक्चुअली ईदर दे आर स्टीलिंग योर मैन्युस्क्रिप्ट और दे आर एक्चुअली चार्जिंग मनी विच यू शुड नेवर पे टू देम. जो पैसा हमें देना ही नहीं था वो पैसा हम दे देते हैं. तो इन इस तरह के जो फ्रॉड जर्नल्स हैं उनसे कैसे बचना है, तो इसके बारे में हमने पहले एक वर्कशॉप कर चुके हैं. आई होप आप लोगों ने अटेंड किया है और मेरी जो डिस्कशन थी वो उसमें काफी चीजें मैंने क्लियर करने की कोशिश की है. चलिए आज की चीजों को डिस्कस करते हैं कि रिसर्च पेपर, व्हेन वी आर सेइंग द रिसर्च पेपर दैट वी हैव रिटन, तो रिसर्च पेपर लिखना, बहुत से लोगों की जो जर्नी है वो लिखने से शुरू होती है. जब लिख चुके होते हैं तो उसके बाद पता लगाते हैं कि सर टॉपिक क्या रखा जाए. तो ये भी एक तरीका है लोगों के लिखने का. बट आइडियल तरीका क्या कहता है कि आपको पहले अपना टॉपिक पता होना चाहिए. आई एम नॉट सेइंग कि आपको 100% टॉपिक पता होना चाहिए, बट ठीक है 80% 90% आपको क्लैरिटी होनी ही चाहिए. हो सकता है बाद में जाके आप एक आध वर्ड को ट्विस्ट कर दें डिपेंडिंग अपॉन योर प्रोग्रेस इन टू रिसर्च. तो जब भी आप अपनी जर्नल फाइंडिंग की जर्नी शुरू करेंगे तो वहां से आपको
पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि आपका टॉपिक क्या है, उसको अलग से एक डॉक्यूमेंट में लिख लें, एब्स्ट्रैक्ट अपना आइडेंटिफाई करके रखें, कीवर्ड्स अपने आइडेंटिफाई करके रखें। ये कीवर्ड के बारे में शायद काफी हमारे रिसर्च स्कॉलर्स को क्लैरिटी होगी। कीवर्ड का मतलब ऐसे समझिए कि जैसे गूगल में हम कुछ सर्च करने जाते हैं तो जो सर्च क्वेरी है वो कीवर्ड है, तो उस कीवर्ड से रिलेटेड ही आपको रिजल्ट मिलता है गूगल में। बिल्कुल ऐसे ही आपका जो पब्लिकेशन है वो किस तरह की सर्च को मीट आउट करता है। मान लीजिए मैंने एक पेपर लिखा है जो मोबाइल बैंकिंग के बारे में है, मोबाइल बैंकिंग का अडॉप्शन या फिर उसके जो फैक्टर्स का मैंने स्टडी किया, या फिर मैंने चेक किया कि भाई कंट्री वाइज क्या उसका कंपेरिजन निकल के आ रहा है कि मोबाइल बैंकिंग कहाँ के लोग ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों इस्तेमाल नहीं कर रहे। सो वॉट इज हैपनिंग कि यहाँ मुझे कीवर्ड डिफाइन करना है मोबाइल बैंकिंग, है ना, या फैक्टर्स अफेक्टिंग मोबाइल बैंकिंग। तो इस तरह के कीवर्ड्स आपको आइडेंटिफाई कर लेने चाहिए। उस कीवर्ड से आपका जो रिसर्च पेपर है वो रिसर्चर्स के सामने आएगा जब वो लोग अपने किसी डेटाबेस के थ्रू सर्च कर रहे होंगे, या रिसर्च गेट से सर्च कर रहे होंगे, या फिर गूगल स्कॉलर में जाके लोग सर्च करते हैं कि भाई मुझे मोबाइल बैंकिंग से रिलेटेड रिसर्च पेपर चाहिए। तो आपको कीवर्ड, रेलेवेंट कीवर्ड आपको अपने पेपर में जरूर बताने हैं। तो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द जनरल आइडेंटिफिकेशन, सो दीज आर द थ्री मेजर एरियाज जिसकी हमें क्लैरिटी होनी चाहिए। आफ्टर दैट मेनी ऑफ द जनरल फाइंडर सॉफ्टवेयर दे विल आस्क यू फॉर द ब्रॉड एरिया। ये आपका जो पेपर है वो इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, मैनेजमेंट से रिलेटेड है ना, या फिर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। फिर उसके बाद स्पेसिफिक एरिया, अगर मैं कहता हूँ कि मैं ई कॉमर्स से रिलेटेड एक पेपर लिख रहा हूँ तो वो कहाँ पे जाएगा? ई कॉमर्स का पेपर अगर टेक्निकल साइड पे है तो वो आप कंप्यूटर साइंस में जाएंगे, अगर वो एप्लीकेशन साइड पे है तो फिर वो मैनेजमेंट में चला जाएगा। और ई कॉमर्स के अंदर भी अगर आपने कहा कि ई कॉमर्स में भी ऑनलाइन पेमेंट की मैं बात कर रहा हूँ तो इट विल बिकम द स्पेसिफिक एरिया। इवन इन ऑनलाइन पेमेंट इट माइट बी फॉर IMPS, RTGS और मे बी मोबाइल वॉलेट्स, राइट, और नेट बैंकिंग। तो आप किस पर्टिकुलर डोमेन पे आप स्टडी करने जा रहे हैं, तो आपका जो रिसर्च पेपर है उसका स्पेसिफिक एरिया आपको पता होना चाहिए, क्लैरिटी आपको रखनी चाहिए। ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल आइडेंटिफाई आर बेस्ट जर्नल। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे आता है टाइप ऑफ रिसर्च, कि आपने अपने पेपर में किया क्या है, क्या ये प्राइमरी डेटा है, सेकेंडरी डेटा है, कॉन्सेप्चुअल है। कॉन्सेप्चुअल मतलब जहाँ पे डेटा एनालिसिस ज्यादा नहीं होता, केवल आप ऑलरेडी पब्लिश्ड मटेरियल के बेसिस पे अपना रिसर्च पेपर लिख देते हो जिसमें आपने खुद कुछ ज्यादा कैलकुलेशन ना किया हो, एक नया कॉन्सेप्ट आपने डेवलप किया हो, दैट इज कॉल्ड कॉन्सेप्चुअल पेपर। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च आपने किया है जिसमें, यस मैम, यस मैम, वेरी लो, वेरी लो, तो माइक और पास रख लेता हूँ अभी। इज इट नाउ बेटर? नो सर, इट इज लाइक क्या अभी? अर्लियर ओनली। ओके, अभी भी नहीं आ रही आवाज? जस्ट जस्ट वन मोमेंट प्लीज। मतलब आवाज आ रही है बट बहुत अच्छे से अभी नहीं आ पा रही, स्कॉलर्स ठीक से आपको सुन पाए। एक मिनट, आई होप अभी आवाज आ रही है मेरी। हाँ जी, पहले से कुछ इम्प्रूवमेंट है। ओके, सो हम बात कर रहे थे कि अपने रिसर्च पेपर के हमें कई सारे डायमेंशन ही पता होने चाहिए, कि हमारा टॉपिक क्या है, एब्स्ट्रैक्ट क्या है, कीवर्ड्स आपका बिल्कुल क्लियर होने चाहिए, कौन से कीवर्ड्स पे आप चाहते हो कि आपका जो पेपर है वो दिखाई दे, समझ में आए। ब्रॉड एरिया आपको पता होना चाहिए अपने रिसर्च का, स्पेसिफिक एरिया पता होना चाहिए, टाइप ऑफ रिसर्च पता होना चाहिए। ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल आइडेंटिफाई द फीचर्स ऑफ आवर रिसर्च पेपर एंड आइडेंटिफाई द बेस्ट जर्नल फॉर इट। फिर हम चलते हैं अपने जर्नल की वेबसाइट पे। लगभग सभी जितने भी अच्छे पब्लिशर हैं उन सबकी अपनी जर्नल की खुद की वेबसाइट है, डेडिकेटेड वेबसाइट। सो यू कैन गो टू दैट पर्टिकुलर जर्नल वेबसाइट एंड आइडेंटिफाई वॉट इज द एम एंड स्कोप ऑफ द जर्नल। जब आपको पता लग जाए इस जर्नल का एम क्या है, ये किस तरह की पब्लिकेशन चाहता है। कुछ जर्नल्स हैं ना केस स्टडीज को पब्लिश करते हैं, कुछ जर्नल्स कहते हैं सीधा सीधा मुझे क्वांटिटेटिव एनालिसिस के ऊपर ज्यादा फोकस है। बहुत सारे जर्नल्स हैं जो कॉन्सेप्चुअल पेपर्स को भी वेलकम करते हैं, ये देखना जरूरी है। तो एम एंड स्कोप आपको वहाँ क्लियरली देखना पड़ेगा। बहुत सारे जर्नल्स ऐसे भी हैं जो मल्टी डिसिप्लिनरी रिसर्च के ऊपर भी काम करते हैं, बट इन टूडेज वर्ल्ड आई वुड लाइक टू से हियर
जितना ज्यादा आपका स्पेसिफिक एरिया का अगर जर्नल होगा तो वहां पे आपके एक्सेप्टेंस के चांसेस काफी अच्छे हो जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम राइटिंग ऑन ई कॉमर्स, तो ई कॉमर्स रिलेटेड अगर जर्नल है तो वहाँ 100% मैच हो ही जाएगा, तो वहां पे मेरे पेपर के रिजेक्शन के चांसेस कम हो जाते हैं. बट अगर आपका जो जर्नल है वो मल्टी डिसिप्लिनरी है, बहुत सारे स्कोप कवर करता है, तो वहां पे आपके टॉपिक से रिलेटेड हो सकता है एडिटर को भी इतनी ज्यादा नॉलेज ना हो, तो एडिटर कंफ्यूज होके कई बार हो सकता है कि उसे रिव्यू के लिए भेजे, गलत बंदे के पास भी भेज सकता है. और अगर स्पेसिफिक रहेगा तो ज्यादा अच्छा है, चांसेस ज्यादा अच्छे हैं आपके एक्सेप्ट होने के. अच्छा, पर्पस क्या है कि बहुत सारे जो जर्नल्स हैं वो वाइड एरिया क्यों रखते हैं, बिकॉज दे वॉन्ट टू अट्रैक्ट मोर नंबर ऑफ रिसर्च पेपर्स, दे वॉन्ट टू रीच आउट टू द मोर ऑडियंस ऑल्सो. तो दोनों साइड पे वो ज्यादा लोगों को कवर करना चाह रहे हैं, ऑडियंस भी ज्यादा हो और ऑथर्स भी ज्यादा हो. तो जितने ज्यादा उनके पास में कंटेंट आएगा तो दे विल बी एबल टू पिक एंड चूज. तो वो पिक एंड चूज में अगर आपको गेम में जाना है तो यू कैन ट्राई विद द वाइड स्कोप जर्नल्स. अच्छा, तो एक एक हैंड्स ऑन देख लेते हैं, एक अच्छे किसी जर्नल की वेबसाइट विजिट कर लेते हैं तो हमें और क्लैरिटी आ जाएगी कि उस वेबसाइट में हमें देखना क्या क्या है. मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर कर देता हूं एक बारी, और एक बारी हम एक जर्नल की साइट ओपन कर लेते हैं, जर्नल जर्नल ऑफ इंटरेक्टिव मार्केटिंग, ये एल्सेवियर का जर्नल है. जर्नल साइट को एक बार हम विजिट कर लेते हैं. जर्नल की साइट पे यहाँ क्लियरली दिया हुआ है, आपने अगर दिख रहा होगा मेरा स्क्रीन क्लियर, तो एक मिनट, ये आ गया हमारे पास रीड द फुल इवेंट स्कोप. एक बार यहाँ क्लिक कर देते हैं तो पता लग जाता है कि यहाँ हमारा एडिटर बोर्ड में कौन कौन लोग हैं, एडिटर्स कौन कौन है. डब्ल्यू मो एंड ए रंगास्वामी इज द एडिटर. यहाँ पे आपको पता लग रहा है कि इसका कौन से टॉपिक्स को ये लोग इंक्लूड करते हैं, बिग डेटा एनालिटिक्स, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट, वेब एनालिटिक्स, ई सर्विसेज, सेल्फ स्ट्रेटेजिक यूज ऑफ आईटी, सोशल मीडिया एंड मोबाइल मार्केटिंग इज ऑल्सो देयर, रेटिंग्स एंड रिव्यूज, क्राउड सोर्सिंग, मार्केटिंग एनालिटिक्स. तो जिस भी डोमेन का आपका पेपर है तो उसकी क्लैरिटी आपको यहाँ पे मिल जाएगी कि क्या मेरा टॉपिक इस जर्नल के स्कोप के साथ वेरीफाई करता है या नहीं करता है. ओके, उसके बाद जर्नल की साइट पे ही अगर आप नीचे चलेंगे तो आपको बाकी सारी कई सारे फैक्टर्स दिखाई देंगे जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं, कि ये साइट स्कोप वाला कॉन्सेप्ट है. रिव्यू टाइम कितना लगता है, करीब करीब 7.7 वीक्स. बहुत ही अच्छी क्लैरिटी के साथ इसने बता दिया कि करीब करीब आप मान के चलते हैं कि 2 महीने में रिव्यू हमारा हो जाता है और फर्स्ट डिसीजन आपका 1 महीने के अंदर आ जाता है. यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली दिखा रहा है 3.9 वीक्स. रीडरशिप इसकी काफी अच्छी है ब्रिटेन में, यूएस में और न्यूजीलैंड में. इम्पैक्ट फैक्टर, ये होता है इम्पैक्ट फैक्टर जिसकी मारामारी सब जगह है, एपीए स्कोर में भी और रिक्रूटमेंट वगैरह में भी आजकल पूछते हैं. एक ये ओपन एक्सेस का कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में भी बात करने वाले हैं. तो $1800 इसका चार्ज है, आर्टिकल प्रोसेसिंग चार्जेस $1800, रफली करीब करीब 2 लाख रुपए का आपको खर्चा यहाँ करना पड़ेगा अगर आप ओपन एक्सेस में पब्लिश कराना चाहते हैं. तो एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया जिसको जनरली लोग मिस कर जाते हैं वो है यहाँ रीसेंट आर्टिकल. जितने भी अच्छे जर्नल्स हैं ये आपको बताते हैं अपने रीसेंट आर्टिकल्स के बारे में. रीसेंट आर्टिकल से आपको पता लग जाएगा कि भी करंट फ्लेवर क्या है इस जर्नल का, तो जो एडिटर्स हैं, रिव्यूअर्स हैं, वो किस तरह के पेपर्स को ज्यादा यहाँ पसंद कर रहा है, आपको ज्यादा अच्छे से क्लैरिटी आ जाएगी. तो इसमें से 2-3 पेपर्स को आपने इनका एक्सट्रैक्ट आपको मिल ही जाता है, एक्सट्रैक्ट के ऊपर क्लिक करके यू विल बी एबल टू रीड देम. आपको पता लग जाएगा कि किस तरह के पब्लिकेशंस को पसंद किया जा रहा है इस जर्नल के अंदर. ये पेपर है बाइंग प्रोडक्ट फ्रॉम मल्टीपल स्टोर्स, हाइल्स यहाँ पे बता दिया है, एफडीआई आ गया है, कीवर्ड्स बता रखे हैं, ये सारी फीचर भी सर जनरल आप पहले बता रहे हो कि वे को मेरे रीसेंट एप्लीकेशंस बारे में करना है तो यू विल बी एबल टू गेट इट हियर. ये पूरी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है. तो
कभी भी आप जाएंगे तो जर्नल की साइड को पहले स्टडी कर लें, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे देखेंगे लेफ्ट साइड पे और भी आउटलाइन इसने दिए, पूरे पेपर के आउटलाइंस क्या हैं, लिटरेचर रिव्यू, थियोरिटिकल बैकग्राउंड, स्टडी वन, स्टडी टू, डिस्कशन, तो और फिगर्स वगैरह भी इसने बताए हैं कि उसमें ये टेबल्स हैं, और ये सब आपको तब एक्सेस होगी जब आप इसको परचेज कर लेंगे। बट परचेज तो हम अभी नहीं कर रहे हैं, वी आर सिंपली हैविंग ए व्यू कि यहाँ किस तरह की पब्लिकेशन आ रहे हैं। एक एक पार्ट और बड़ा इम्पोर्टेंट है जिसको मैं दिखाना चाह रहा था आपको, लाते हैं, और जो हमारे यंग रिसर्चर फ्रेंड्स हैं तो दे विल बी नॉट हैविंग सो मच ऑफ नॉलेज अबाउट इट। ये है पार्ट जिसको हम बोलते हैं एब्स्ट्रैक्टिंग एंड इंडेक्सिंग, ये इम्पोर्टेंट क्लिक करने एक बारी तो पता लग जाएगा कि जो पेपर है आपका इसकी एब्स्ट्रैक्टिंग एंड इंडेक्सिंग कहाँ है, तो इस पेपर को कौन कौन से डेटाबेस में इंक्लूड किया गया है ऑनलाइन डेटाबेसेस में। तो यहाँ देखिए स्कोपस जिसकी मारामारी है, एक है SSCI, ये वेब ऑफ साइंस का है, एल्सवियर का ही एक अपना इंडेक्स है, तो वेब ऑफ साइंस में भी आ रहा है और स्कोपस में भी आ रहा है, क्योंकि जर्नल ही बहुत बड़ा ब्रांड है ये वाला जर्नल ऑफ इंटरेक्टिव मार्केटिंग। हमने देखा इसका भी इम्पैक्ट फैक्टर देख रहे थे तो 5 के 5 से भी ऊपर जा रहा है, तो इम्पैक्ट फैक्टर वगैरह की कहानी भी अभी डिस्कस कर लेते हैं। ओके विशाल दीप क्वेरी कर रहे हैं कि इम्पैक्ट फैक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे, बताते हैं इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इम्पैक्ट फैक्टर देख लीजिए इस जर्नल का 5.097 है, तो अच्छा खासा इसका माइलेज है अगर आप उसे कर पाते हैं। तो वापस चलते हैं एक बारी अपनी पीपीटी की तरफ। तो ईम एंड स्कोप आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा एरिया आपको स्टडी करना है, उससे आपको क्लैरिटी आ जाएगी जर्नल मेरे लिए फिट है कि नहीं है। एक और जर्नल की साइट मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ बिजनेस इनोवेशन एंड रिसर्च, ये इंडर साइंस का जर्नल है, एंड आई एम हैप्पी टू शेयर मेरे 3 पब्लिकेशन इस जर्नल में आ चुके हैं। बहुत बड़ा रिसर्चर भी नहीं हूं मैं और बहुत बड़ा ये जर्नल भी नहीं है, तो मीडियम लेवल के लोगों के लिए इट इज क्वाइट गुड। तो स्कोपस इंडेक्स है जर्नल, नीचे लिखा हुआ रहा है, साइन बना हुआ है, और एडिटर इन चीफ प्रोफेसर अनु गुप्ता गुणासेकरण है। दोनों इसका ऑनलाइन वर्जन भी आता है, प्रिंट वर्जन भी आता है, एंड 12 इश्यूज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था। जब मैंने यहाँ पहला पेपर सबमिट किया तो 12 इश्यूज से मुझे क्लैरिटी आ गई कि एक इशू में अगर ये बंदा 10 पेपर भी अगर निकाल रहा होगा तो एक साल में 120 रिसर्च पेपर्स पब्लिश करने की कैपेसिटी है। तो 120 पेपर्स जहाँ निकल रहे हैं तो उसका मतलब वहाँ पे ज्यादा वेटिंग पीरियड नहीं होगा। बट आई वॉज रॉन्ग हियर, मेरा पेपर यहाँ पब्लिश जो भी वहाँ फोर्थ कमिंग में लगा हुआ है, तो उस पेपर को फोर्थ कमिंग में लगे लगे 1.5 साल हो चुका है, 1.5 साल में मेरा पेपर आगे नहीं बढ़ पाया है। देर इज ए बिग बिग क्यू फॉर दिस जर्नल, और ये जर्नल जो है इसको पसंद नेक्स्ट है। इसी की साइट में नीचे चलेंगे तो आपको और डिटेल्स मिल जाएंगी। अच्छा अभी मैं 2 मिनट पहले बात कर रहा था कि किस तरह के आर्टिकल ये जर्नल पब्लिश करता है, उसको भी आप स्टडी कर लें वेबसाइट से। तो साइट में अगर आपको लग रहा है कि पिछले 4-5 साल में मेरे थीम से रिलेटेड पेपर्स पे इन्होंने पब्लिश किया है, तो आपके लिए बड़ा अच्छा तरीका रहेगा, इससे आपके चांसेस जो हैं बढ़ जाएंगे आपके पेपर के एक्सेप्टेंस के, अगर आपसे आपके टॉपिक से रिलेटेड इन्होंने स्टडी पब्लिश की है तो। फिर बड़ा इंपॉर्टेंट एरिया पे आ जाते हैं ओपन एक्सेस, प्रीडेटरी जर्नल वाले में भी मैंने डिस्कस किया था ओपन एक्सेस या पेड पब्लिकेशन के बारे में। सो डियर फ्रेंड्स, व्हेन वी आर राइटिंग एनी पेपर, सो पेपर को पब्लिश करने की जो जिम्मेदारी है जर्नल के पास है, बट पब्लिश करने में कई सारे एक्सपेंसेस लगते हैं। तो एक्सपेंसेस क्या है, टाइप सेटिंग का एक्सपेंस है, जो पोर्टल वो लोग चलाते हैं उसका है खर्चा, एडिटर का अपना खुद का एक्सपेंस है, रिव्यूअर्स वगैरह भी मेहनत कर रहे हैं, फिर उसके बाद डिजाइनिंग होती है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो देर इज ह्यूज कॉस्ट इन्वॉल्व। तो उस कॉस्ट को कैसे रिकवर किया जाए, कॉस्ट रिकवर करने के 2 तरीके हैं। एक तो तरीका यह है कि जो उसमें पब्लिश हुआ है उस सामान को हम मार्केट में सेल करते हैं, तो जिसको खरीदना है वो पैसे दे और खरीद ले। तो जो रिसर्चर्स हैं, जो पीएचडी स्कॉलर्स हैं या फिर हमारे जैसे एकेडमिशियंस हैं, तो व्हेन वी आर डूइंग आर ओन रिसर्च वी आर डिपेंडेंट अपॉन द ओल्ड रिसर्चेस इन द सेम डोमेन। तो हम पुराने वाले जो पेपर्स हैं उनको डाउनलोड कर लेते हैं, खरीद लेते हैं, पैसा देते हैं,
या फिर बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज की, जो ये डेटाबेसेस खरीद लेती हैं या फिर जर्नल्स का सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं। प्रॉब्लम क्या है कि जर्नल की प्राइसिंग डॉलर्स में होती है एंड द अमाउंट इज ह्यूज, स्पेशली फॉर द डेवलपिंग नेशंस लाइक अस। एक एक जर्नल का जो प्राइस है 500 से 1000 डॉलर के बीच में जाता है, तो 500 डॉलर का जो प्राइस है दैट इज टू मच फॉर एनी रिसर्चर। उससे प्रॉब्लम क्या आती है कि आपका जो पेपर है पब्लिश तो हो गया अच्छे जर्नल के अंदर, बट क्या लोगों तक पहुंच पा रहा है या नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि रिसर्चर क्या उसको अफोर्ड कर पाएगा नहीं कर पाएगा, बड़ा मुश्किल मामला है। बिकॉज एक एक पेपर की जो चार्जेस है वो 100 डॉलर से लेकर 200 डॉलर तक चली जाती है, तो इतना पैसा खर्च करने की कैपेसिटी तो नहीं है। तो इसका दूसरा ऑप्शन क्या है, ओपन एक्सेस पब्लिकेशन। यहाँ क्या करते हैं, जर्नल कहता है ऑथर से दैट वेन एवर यू आर सबमिटिंग योर पेपर यू विल बी पेइंग फॉर इट, तो आपके आर्टिकल को पब्लिश करने के पैसे आप देंगे, रीडर से हम पैसे नहीं लेंगे। फॉर रीडर्स इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट, इट इज फ्रीली डिस्ट्रीब्यूटेड टू द रीडर्स एंड एज एन ऑथर यू हैव टू पे फॉर इट। तो अभी हम देख रहे थे एल्सेवियर वाले में 1800 यूएस डॉलर मैंने आपको कोट किया था आर्टिकल प्रोसेसिंग चार्जेस, सो दैट इज ऑलमोस्ट 2 लाख रुपीज यू विल हैव टू पे। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ ओपन एक्सेस। बाई चांस एज ए स्कॉलर अगर आपके पास कोई फंडिंग है, किसी रिसर्च एजेंसी के पास फंडिंग है, गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप मिली हुई है एंड यू आर हैविंग द फंड्स टू स्पेंड ऑन ओपन एक्सेस, देन नथिंग कैन बी बेटर देन दिस। इससे अच्छा कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका जो पेपर है ये फ्री डिस्ट्रीब्यूट होगा। फिर पता चला कि नॉर्मली एक पर पहुंचता है, मान लीजिए 20 लोग डाउनलोड करते हैं, आपके पेपर को 100 लोग डाउनलोड करेंगे, लोग डाउनलोड करेंगे, पसंद आएगा, यूज करेंगे, साइटेशन मिलेगा, और जितने साइटेशन आपके होते चले जाएंगे एज ए रिसर्चर आपका प्रोफाइल भी अप चला जाता है, ऊपर चला जाता है, आपको बेनिफिट रहेगा। ओपन एक्सेस इज नॉट ए बैड थिंग इफ यू आर हैविंग द पब्लिकेशन इन ए गुड क्वालिटी जर्नल। पहली बात तो ये जर्नल की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और दूसरी चीज ये है कि पेपर की भी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। एंड एज ए रिसर्चर हमें पता होता है कि हमने जो लिखा है तो उसकी एक्चुअली कितना दम है ना, और साइटेशंस का जो कॉन्सेप्ट है ये तो सबको पता ही है कि जितने ज्यादा आपका रिसर्च पेपर को लोग इस्तेमाल करते हैं अपनी रिसर्च में तो नहीं साइटेशन आपको बढ़ते चले जाते हैं एंड दैट एक्चुअली गिव्स यू योर रिसर्च मोर क्रेडिबिलिटी। आपको उसके साथ ही एकेडमिक एंड रिसर्च रिलेटेड ऑफर्स आने शुरू हो जाते हैं, आपको कोऑथरशिप ऑफर आनी शुरू हो जाती है, इनफैक्ट यू कैन बी गेटिंग ऑफर्स फॉर राइटिंग बुक्स ऑल्सो फ्रॉम बिग पब्लिशर्स। सो इट इज ऑलवेज ए गुड आइडिया, ओपन एक्सेस अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो करिए। सेकेंड, पब्लिकेशन इन प्रिंट और ऑनलाइन वर्जन। तो आजकल तो खैर लगभग सभी जर्नल्स अपना ऑनलाइन वर्जन निकालते ही हैं, तो इट इज ऑलवेज गुड फॉर अस कि हम ऐसे जर्नल में पब्लिश करें जिसका ऑनलाइन वर्जन हो, सो दैट पीपल डोंट नीड टू वेट फॉर गेटिंग योर आर्टिकल। पता चला कि प्रिंट जर्नल है तो उसको सेंड करने में, कुरियर करने में, सब चीज़ों में टाइम लग जाता है और इतने में रिसर्चर का भी ध्यान इधर उधर हो जाएगा, तो दे मे नॉट बी एबल टू गेट टू योर आर्टिकल। ऑनलाइन के केस में क्या है कि आपका जो कंटेंट है वो लोगों तक उसकी विजिबिलिटी भी रहती है और रीच भी रहती है, ठीक है, दिखता भी रहेगा और लोगों को उसका एक्सेस भी मिल जाएगा, सो सस्ता भी रहता है, सो कॉस्ट ऑफ प्रिंटिंग वगैरह बच जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन बच जाती है, तो आपका जो पेपर है वो ज्यादा लोगों तक पहुंच जाता है, दैट इज ऑल्सो ए गुड थिंग। कॉस्ट की हम बात कर रहे थे, कॉस्ट तो ओपन एक्सेस में आपकी कवर हो जाती है। अच्छा, एक और यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है, एज ए रिसर्च स्कॉलर यू मे रिक्वेस्ट फॉर ए वेवर ऑन द पब्लिकेशन चार्जेस। तो रिसर्च स्कॉलर्स को, स्पेशली जो हम डेवलपिंग नेशंस वाले लोग हैं, तो वी कैन रिक्वेस्ट फॉर द वेवर और फॉर सम डिस्काउंट। तो बहुत कॉमन है कि आपको 50% या 25% ऑफर आ जाए डिस्काउंट वाला, सो यू मे प्रोसीड विद द ओपन एक्सेस ऑल्सो। ओके, सो वी शुड ऑल्सो चेक के जो आपका जर्नल है उसमें ऑनलाइन सबमिशन के ऑप्शन दिए गए हैं या नहीं दिए गए। अगर उसका मैन्यूस्क्रिप्ट सेंट्रल करके एक आती है वेबसाइट, अगर आप देखना चाहेंगे तो मैं आपको शो कर देता हूँ, मैन्यूस्क्रिप्ट सेंट्रल, दैट गिव्स यू ए फेयर आइडिया। एक मिनट लगा, वन मोमेंट। मेरे पास इसका आर्टिकल रिव्यू रिक्वेस्ट आई थी, ये
ये देखिए, ये इंडर साइंस का है पोर्टल मैन्युस्क्रिप्ट सेंट्रल, तो वहां से मेरे पास कल ही आई है एक आर्टिकल रिव्यू रिक्वेस्ट। तो ये पूरा जो सिस्टम है वो पोर्टल के थ्रू चलता है। तो एज एन ऑथर यू ऑल्सो हैव टू रजिस्टर विद देम, यू विल शेयर योर मैन्युस्क्रिप्ट एंड यू विल बी एबल टू गेट एक्सेस टू द वेरियस स्टेजेस कि आपका जो मैन्युस्क्रिप्ट है क्या वो रिव्यू के लिए चला गया, इसमें कुछ रिविजन तो नहीं हुआ, उसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह की कहीं कोई रिक्वायरमेंट हो, कहीं कॉपीराइट इशू का कोई रिक्वायरमेंट हो, तो यू विल बी एबल टू ट्रैक ऑल द रिक्वायरमेंट्स फॉर योर मैन्युस्क्रिप्ट। सो दैट इज ऑल्सो ए गुड थिंग। सो ऑनलाइन आपके पास में जितना ऑप्शन रहेगा तो दैट विल गिव यू मोर क्लैरिटी एंड दैट ऑल्सो शोज द क्रेडिबिलिटी ऑफ द जर्नल। जर्नल के पास रिसोर्सेज है तभी तो वो पोर्टल चला पा रहा है। अगर उसके पास में रिसोर्सेज नहीं होंगे, पुअर क्वालिटी जर्नल होगा, तो दे विल नॉट बी एबल टू हैव ऑनलाइन सबमिशन सिस्टम। बिकॉज ये सस्ती चीज नहीं है, दैट दैट रिक्वायर्स लॉट्स ऑफ डेडिकेशन एंड रिसोर्सेज एज वेल। ये देखिए आपके सामने मैन्युस्क्रिप्ट सेंट्रल मैंने ओपन किया है, एमराल्ड का स्क्रीनशॉट है। एमराल्ड पब्लिशिंग ने क्या किया हुआ है कि जितने भी जर्नल्स है सबका अपना खुद का मैन्युस्क्रिप्ट सेंट्रल बना हुआ है। तो आपने यहाँ पे जाके अपना लॉग इन क्रिएट करना है, क्रिएट एन अकाउंट कर लें और उसके बाद आपको यूजर आई डी पासवर्ड वगैरह लगाना है एंड आफ्टर दैट यू विल बी एबल टू सबमिट योर आर्टिकल। और उसकी पूरी जर्नी आपको इस पूरे पोर्टल के थ्रू चलती रहेगी। ऑब्वियसली जैसे ही आपके पास ये ऑनलाइन सिस्टम रहता है तो आपने जब पब्लिश अपना कोई मैन्युस्क्रिप्ट सबमिट किया है तो वहां से आपको एक्नॉलेजमेंट भी आएगी। सो लेटर ऑन इन इन केस ऑफ एनी कन्फ्लिक्ट, पता चला कि आपकी मैन्युस्क्रिप्ट किसी ने चोरी कर लिया, कुछ कर लिया, तो यू हैव ए प्रूफ कि भाई आपने मैन्युस्क्रिप्ट अपना सबमिट किया है इस जर्नल के पास। कल को कोई लीगल इश्यू आता है तो यू विल बी एबल टू फाइल ए क्लेम। ये भी एक देखना जरूरी है कि ओवरऑल आपका जो पब्लिकेशन है वो कितना समय लगता है। तो जर्नल की वेबसाइट पे जाइए, जैसा अभी हम देख रहे थे 7.7 वीक्स शायद शो कर रहा था कि ओवरऑल रिव्यू प्रोसेस में लगता है, और फर्स्ट डिसीजन का वो दिखा रहा था 3.9 वीक्स। तो ये एल्सवियर की साइट पे हम देख रहे थे अभी, जर्नल ऑफ इम्पैक्ट इंटरेक्टिव मार्केटिंग का। तो जितने भी अच्छी क्वालिटी के जर्नल्स हैं दे विल बी वेरी क्लियर अबाउट दिस। एक और साइट हम विजिट कर लेते हैं तो और थोड़ी क्लैरिटी आएगी। एक इसमें एमराल्ड का मैंने ओपन किया था, एमराल्ड पब्लिकेशन। ये एमराल्ड पब्लिकेशन की साइट पे हम चले गए। और एक्सप्लोरर कंटेंट जर्नल्स में चलते हैं। ये फाइंड ए जर्नल, ये हमारा आने वाले टाइम में आज ही का हमारा टॉपिक है, इसमें भी चलेंगे। एक जरा इसका भी एक जर्नल है इंटरेक्टिव मार्केटिंग के नाम से, इसकी साइट को खोल देते हैं। ये आ गया जर्नल ऑफ रिसर्च इन इंटरेक्टिव मार्केटिंग। ये हमने ओपन किया, यहाँ पे हमें एम एंड स्कोप आ रहा है, एडिटोरियल टीम, ऑथर गाइडलाइंस, इंडेक्स की हम बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले। अभी आप देखना चाहते हो इंडेक्सिंग देख सकते हैं इसकी, ये आ गया इंडेक्सिंग। ये देखिए स्कोपस में शो कर रहा है, साइट स्कोर बता रहा है, और क्लैरिटी एनालिटिक्स जो कि आपका वेब ऑफ साइंस का है यहाँ पे 2.4 है इम्पैक्टेड 2019 में। ये आपके पास इंडेक्सिंग है, केबल का है, एबीडीसी बी रैंकिंग। ये एबीडीसी जो है ये मैनेजमेंट एजुकेशन के लिए, मैनेजमेंट के जितने भी जर्नल्स हैं उनकी रैंकिंग की हुई है। स्कोपस एक डेटाबेस है और एबीडीसी क्या है, केवल एक लिस्ट है। कौन बनाता है इसको, बनाते हैं ऑस्ट्रेलियन बिजनेस डीन्स काउंसिल, ये वेबसाइट है एबीडीसी का। जो लोग मैनेजमेंट एजुकेशन में हैं तो या इकोनॉमिक्स एरिया के हैं तो दे विल फाइंड इट वेरी वेरी रेलेवेंट। तो यहाँ पे आपके पास में पूरी लिस्ट बन के आती है, 2019 में इनकी लेटेस्ट लिस्ट आई है। तो जितने जर्नल्स क्वालिटी पे चलते रहते हैं तो दे विल बी हैविंग एन चांस टू मूव अप ऑल्सो, और जो उनका लगता है कि भी क्वालिटी इंप्रूव नहीं हो रही है कंटिन्यूसली तो दे विल बी थ्रोन आउट। ये देखिए आपके सामने पूरी लिस्ट आ रही है ए बी डी सी जर्नल लिस्ट, सो यू विल बी एबल टू फाइंड आउट। जैसे कि मान लीजिए मुझे देखना है मैनेजमेंट से रिलेटेड जर्नल्स, और यहाँ कैटेगरीज जनरली ये 4 कैटेगरीज कहलाती हैं, ए बी सी एंड ए स्टार। मान लीजिए मैंने कहा ए कैटेगरी के जर्नल्स बता दीजिए कौन कौन से हैं, एक्सपोर्ट फुल लिस्ट, इट विल शो मी द फुल लिस्ट।
मेरे पास डेस्कटॉप में कह रहा है, डेस्कटॉप में सेव हो जाएगी एंड आई विल बी एबल टू सी दैट। अभी जरा ये आ जाता है तो मैं आपको एबीडीसी की लिस्ट भी दिखा देता हूँ। ज्यादातर जर्नल्स आपको अपने मैन्यूस्क्रिप्ट सेंट्रल में दे विल गिव यू एन अपॉर्चुनिटी कि आप वहां ट्रैकिंग कर पाएंगे। समय के साथ साथ आपको पूरा चार्ट दिखता रहेगा कि आपने कब सबमिट किया था, फर्स्ट अप से क्लैरिफिकेशन कब मांगा गया था, रिव्यू कब आपको भेजा गया, कब आपने उसके ऊपर अपना क्लैरिफिकेशन दिया, कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपने कब अपलोड किया, टाइप सेटिंग करके आपको कब भेजा गया डॉक्यूमेंट और कब आपका आर्टिकल जो है एक्सेप्ट हुआ या कब रिजेक्ट हुआ, तो ये पूरी डिटेल आपको मिल जाती है। और ये जो ट्रैकिंग का जो प्लेटफॉर्म आपको देते हैं, फ्रॉम देयर यू कैन डायरेक्टली कनेक्ट विद द एडिटर, एडिटर के पास आप सीधा सीधा ईमेल वगैरह वहीं से कर सकते हैं। तो दैट इज बीइंग प्रोवाइडेड बाय ऑल द मैन्युस्क्रिप्ट एडिटर्स। अच्छा, कुछ लोगों की क्वेरी रहती है कंटिन्यूअसली कि स्कोपस क्या कहानी है। स्कोपस का मैंने बताया जैसे कि ये एक डेटाबेस है जिसके अंदर जितनी भी अच्छी क्वालिटी के जर्नल्स हैं दे आर देयर। एल्सवियर ने स्टार्ट किया था 2004 में and it is having more than 20,000 titles, 20,000 से ज़्यादा articles यहाँ पे journals और books यहाँ पे listed हैं, more than 5,000 international publishers आ गया, और ये free नहीं है, पैसे देने पड़ते हैं, इनफैक्ट जितने भी databases हैं सबके आपको payment करनी पड़ती है, Scopus का भी आपको pay करना होता है, Web of Science का भी देना पड़ता है, Kaggle का भी देना पड़ता है, ProQuest का भी देना पड़ता है, ये सब आपके databases हैं, ये indexes नहीं है। स्कोपस में अगर आप कहेंगे तो स्कोपस में इंडेक्सिंग कहेंगे और एबीडीसी में कहेंगे तो वो लिस्टिंग होगी, केवल लिस्टिंग, ये फर्क होता है। स्कोपस और वेब ऑफ साइंस में क्या डिफरेंस है, ये पूरा चार्ट आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा किसी वेबसाइट पे। सो वेब ऑफ साइंस का जो कवरेज है 13,000 से ज्यादा जर्नल्स वहाँ पे हैं, स्कोपस में 20,000 से ज्यादा है। वेब ऑफ साइंस को जनरली हम मानते हैं कि यहाँ साइंस से रिलेटेड तो लगभग सारे जर्नल हैं ही वेब ऑफ साइंस में, क्योंकि इसके ना खुद के कुछ डेटाबेसिस बने हुए हैं एल्सवेयर के, जिसको नाम देते हैं हम SSCI या SCI, एक ESCI के नाम से होता है। तो देर आर फोर डेटाबेसिस विच आर मैनेज्ड बाय वेब ऑफ साइंस। अपडेटिंग फ्रीक्वेंसी, तो वीकली जितने भी पेपर पब्लिश होते हैं इसके जर्नल्स में तो वो वेब ऑफ साइंस के डेटाबेस में हर वीक अपडेट हो जाते हैं। स्कोपस डेली करता है ये काम, साइटेशन एनालिसिस दोनों ही कर रहे हैं, वेब ऑफ साइंस भी कर रहा है, स्कोपस भी कर रहा है, और कुछ स्ट्रेंथ है दोनों की, अपनी अपनी कुछ स्ट्रेंथ उन्होंने बता रखी है कि भाई वेब ऑफ साइंस क्योंकि पहले से चला रहा है, काफी पुराना डेटाबेस इनके पास में कवर्ड है, तो इट इज सेइंग कि हमारे पास में 1975 से तो सोशल साइंस का कंपोनेंट है, साइंस का कंपोनेंट 1990 से है, और आर्ट एंड ह्यूमैनिटीज हमारे पास 1975 से है। स्कोपस ने इनिशियली जो शुरू किया था वो 1996 से स्टार्ट किया था, तो पुराना कंटेंट इनके पास इतना नहीं था, बट नाउ दे आर हैविंग मेनी ऑफ द ओल्ड पब्लिकेशंस आल्सो। तो कुछ तो 1823 से यानी करीब करीब 200 साल पुराने आर्टिकल्स भी इन्होंने रखे हुए हैं स्कोपस में। तो कंपेरेटिवली स्कोपस इज बीइंग डिमांडेड मोर, और इंडिया में जो ट्रेंड है वो स्कोपस का थोड़ा ज्यादा है। वेब ऑफ साइंस कंपेरेटिवली जितना मुझे लगा तो लोगों में इतनी अवेयरनेस नहीं है, बट वेब ऑफ साइंस इज इक्वली गुड, नोबडी कैन डिनाई दिस फैक्ट। सो वेब ऑफ साइंस का जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है इसी की साइड से हमने डायग्राम लिया है। सो सबसे पहले ये अपना क्वालिटी पैरामीटर्स चेक करते हैं। क्वालिटी पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग जो भी जर्नल इनको लगता है कि अच्छी क्वालिटी के हैं, दे आर मीटिंग विद द स्टैंडर्ड्स, तो उसको ESCI में डाल देते हैं। ESCI क्या है, ये इमर्जिंग सोर्सेज साइटेशन इंडेक्स, ये फर्स्ट लेवल है इमर्जिंग सोर्सेज साइटेशन इंडेक्स। तो जितने भी आर्टिकल जितने भी जर्नल्स पहले अप्लाई करते हैं वेब ऑफ साइंस के लिए, तो सबसे पहले उनको लिस्टिंग दी जाती है ESCI में, और जब ESCI में रहते हुए आर्टिकल को अच्छे इम्पैक्ट फैक्टर साइटेशन मिलने स्टार्ट हो जाते हैं, जर्नल को साइटेशन मिलने स्टार्ट हो जाते हैं, उसका प्रोसेस रिव्यू होता रहता है साथ के साथ, और जैसे ही लगता है कि इसका इम्पैक्ट आ रहा है, इस जर्नल का इम्पैक्ट अच्छा जा रहा है, मार्केट में इसके साइटेशन ज्यादा जा रहे हैं, तो ओवरऑल उसको मूव कर दिया जाता है अपर कैटेगरी में। अपर कैटेगरी ये तीनों हैं, SCIE, SSCI और ASCI। SCIE ये साइंस साइटेशन इंडेक्स है, ये SSCI क्या है, सोशल साइंसेस
citation index और ESCA के art and humanities citation index. बाकी जो आप books वगैरह अपनी publish करते हैं तो books जो जाती हैं ये BKCI that is books citation index और एक ये CPCI that is for conference proceedings citation index. So these are the major databases which are maintained by Web of Science. इसीलिए Web of Science को हम core collection बोलते हैं. ये collection है कई तरह के databases का. तो अगर आप किसी एक जर्नल को देखते हैं कि अगर वो ESCI में है तो इसका मतलब कि ये टॉप जर्नल तो नहीं है बट दे आर हैविंग द चांस दैट दे कैन मूव अप इफ दे आर डूइंग गुड कंसिस्टेंटली. अगर ये समय के साथ साथ अच्छा करेगा तो दे माइट बी प्रमोटेड टू द अपर लेवल. तो जितने भी प्रीमियम इंस्टीट्यूट्स हैं या यूनिवर्सिटीज हैं दे आर आस्किंग फॉर SSCI में आपका पब्लिकेशन होना चाहिए सोशल साइंसेज में या फिर जो साइंस डोमेन के हैं तो SCI. तो स्कोपस में जाने का मतलब है स्कोपस का डेटाबेस कॉमन है वहां पे ऐसा कैटेगराइजेशन नहीं किया गया. वेब ऑफ साइंस में कैटेगराइजेशन है. तो क्वालिटी पैरामीटर्स के बेस पे आप ESCA में जा सकते हैं और इम्पैक्ट फैक्टर अगर आपका आता है तो आप SCI, SSCI या ASCA में जा सकते हैं. और अगर आपकी क्वालिटी खराब हो जाती है तो यू विल बी आउट. फ्री आपको ESCA में भी नहीं रखेगा. देयर आर सम क्वेरीज आई थिंक. Okay. So there is no special query. Okay. अभी किसी का भी query है तो आप पूछ सकते हैं. So Web of Science की story हमने पहले बात कर ली है तो I hope you are clear with it. SCI की हमने बात कर लिया. अच्छा impact factor. Impact factor भी अभी discuss करते हैं one by one. SCI के बारे में मैंने बताया 2015 में launch किया था Thomson Reuters ने जिसमें करीब करीब 3000 जर्नल डाल दिए थे जिसका परफॉर्मेंस ठीक ठाक है विच आर हैविंग द स्कोप ऑफ मूविंग अप. और जैसे जैसे इसको लगता है वेब ऑफ साइंस को लगेगा कि कोई जर्नल अच्छा कर रहा है उसके साइटेशंस आ रहे हैं क्वालिटी इंश्योर करके चल रहा है तो फिर आपका जो जर्नल है वो ESCI से मूव करके ऊपर चला जाता है. दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. अच्छा एक चीज ये भी देखना जरूरी है कि आपका जो जर्नल है वो पीयर रिव्यूड तो होना ही चाहिए. दैट इज अ मिनिमम रिक्वायरमेंट. पीयर रिव्यूड का केस क्या कहता है कि जो आपका पेपर है दैट विल बी सेंट टू मल्टीपल पीपल फॉर रिव्यू. सबसे पहला तो जर्नल का खुद का एडिटर चेक करेगा आपका कंटेंट स्टडी करेगा उसको लगेगा कि बेसिक रिक्वायरमेंट भी अगर मीट आउट नहीं हो रही है तो उसको बोल देते हैं डेस्क रिजेक्ट. वो एडिटर अपने डेस्क से ही रिजेक्ट कर देता है और रिव्यूअर के पास भेजेगा ही फर्स्ट क्राइटेरिया में. तो यहाँ तो सबसे पहले आपको देखना है एम एंड स्कोप आपका ठीक होना चाहिए और आपका जो राइटिंग स्किल्स हैं वो ठीक होने चाहिए. ग्रामेटिकल मिस्टेक आपको मोटा मोटी नहीं होने चाहिए. फॉर्मेटिंग ठीक आपने की हुई हो. रेफरेंसेस का स्टाइल आपका ठीक हो है ना. और अगर आपको केस स्टडी लिखी है तो केस स्टडी क्या उस जर्नल में कंसिडर होती भी या नहीं होती है तो फर्स्ट डिसीजन एडिटर देख लेगा. ब्रॉड डिसीजन दे कैन टेक and after that they will send it to the reviewers. reviewers कौन है? अब reviewer आपको देखना पड़ेगा important. reviewer हो सकता है कि they might be a mid-level researcher. बहुत high-fi researcher हो सकता है ना भी हो. आप भी के subject area का expert हो सकता है. number one. number two. अगर आपका ये qualitative analysis किया हुआ है तो statistics का कोई अच्छा अगर expert होगा तो उसके पास भेजा जा सकता है review के लिए. third it can be for any person who has published in that particular journal. A fourth, that is the editorial board. अपने खुद के editorial board के जो experts हैं, उनके पास में भी ये paper जा सकता है review होने के लिए. We need to identify कि आपका जो paper है, क्या इसको सब लोग recommend कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं. पता चला कि आपके paper में जो concepts आपने दिए हैं, वो concepts ठीक नहीं हैं, तो उसको expert identify कर लेगा and they will be able to give a genuine review. अगर आपने डेटा एनालिसिस किया तो डेटा एनालिसिस के लिए स्टैटिस्टिशियन बैठा हुआ है तो दे विल बी एबल टू डू ए जस्टिस टू योर पेपर. राइट. सो पीयर रिव्यू प्रोसेस इज इम्पॉर्टेंट. इसके बिना तो कोई भी अच्छा जर्नल चलेगा ही नहीं. सो वी शुड चेक क्या ये पीयर रिव्यू जर्नल है कि नहीं. सन जर्नल की साइट पे क्लियरली लिखा हुआ होता है कि क्या ये पीयर रिव्यूड है या नहीं. इनफैक्ट आज के डेट में तो लगभग सारे जर्नल्स क्लेम कर लेते हैं चाहे वो हो ना चाहे वो पीयर रिव्यू नहीं कराते हैं तो भी क्लेम कर लेते हैं कि दैट वी आर पीयर रिव्यू. ओके सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट दिस. अच्छा एक आप लोग के हेल्प के लिए आई वुड लाइक टू मेंशन द नेम ऑफ इंडर साइंस पब्लिकेशंस.
इंटर साइंस भी एक अच्छा पब्लिशर है, बहुत सारे जर्नल्स हैं उनके पास, और अच्छी बात ये होती है, मेरा सबको सजेशन है, चाहे आप अपनी जर्नी स्टार्ट कर रहे हो रिसर्च में, कि कभी भी अपना आर्टिकल एक किसी अननोन पब्लिशर के पास ना भेजें, अननोन पब्लिशर के पास ना जाए, क्योंकि अननोन के केस में ना हमेशा डाउट रहेगा कि क्या ये इसके पास में स्टैंडर्ड फॉलो होंगे नहीं होंगे, आर्टिकल कभी एक्चुअली पब्लिश होगा कि नहीं होगा, है ना, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी कुछ नहीं है। अगर आपके पास नोन पब्लिशर है तो उसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि भाई कम से कम ये है कि वहाँ पे ना तो पहली बात तो फेक जर्नल नहीं होगा, दूसरा आपकी मैन्युस्क्रिप्ट चोरी नहीं होगी, पता चला कि किसी और ने अपने नाम से छाप दिया तो ओवरऑल योर एफर्ट विल बी वेस्टेड। सो जो नोन पब्लिशर्स हैं तो वहीं पे आप लोग अप्रोच करें, चाहे उनका जो जर्नल है बेशक से वो इंडेक्स हो या ना हो, बट कम से कम इतना तो जरूर है कि वहां पे फेयर प्रैक्टिसेस मिलेंगी। ओके, इंटर साइंस की मैं बात इसलिए कर रहा था कि इंटर साइंस में मैंने कई सारे पब्लिकेशन अपने भी किए हैं इनिशियल फेज में, और अभी भी दो पेपर वहाँ चल रहे हैं मेरे। तो इंटर साइंस की अच्छी बात क्या है कि वहाँ आपको ऑप्शन मिलता है दैट यू कैन रिकमेंड योर ओन रिव्यूअर्स, आप अपनी पसंद से आप बता सकते हो कि भाई इंडिया में दो ऑथर्स, दो रिव्यूअर्स आप सजेस्ट कर सकते हो एंड दो ऑथर्स आप रिकमेंड कर सकते हो आउट ऑफ इंडिया, तो टोटल चार लोगों का पैनल आप बना के वहाँ रिकमेंडेशन डाल सकते हो, पर वो चारों लोगों का आपको प्रोफाइल भी देना पड़ेगा, ईमेल आईडी शेयर करना पड़ेगा और एसोसिएशन बताना पड़ेगा कहाँ के हैं, और वहाँ पे आपको थोड़ा सा बताना पड़ेगा उस पर्सन के बारे में कि भी दिस पर्सन इज गुड इन दिस पर्टिकुलर डोमेन, दे हैव ऑलरेडी क्वालिटी पब्लिकेशन। फिर एडिटर का डिसीजन है, दे माइट सेंड योर मैन्युस्क्रिप्ट टू द सेम पर्सन और टू ए डिफरेंट पर्सन ऑल्सो। ये एक अच्छा तरीका है जिससे जो एडिटर्स हैं ये अपना खुद का डेटाबेस डेवलप कर लेते हैं। जस्ट इमेजिन कि एक पर्टिकुलर इशू के लिए मान लीजिए 100 लोगों ने अपने आर्टिकल सबमिट किए हैं, तो 100 लोगों ने चार चार लोगों का अगर रिकमेंडेशन दिया है तो 400 एकेडमिशियंस का डेटाबेस पहुंच गया एडिटर के पास, राइट? सो दिस वे दे आर एक्चुअली डेवलपिंग देयर ओन डेटाबेस ऑफ रिव्यूअर्स एज वेल एज दे कैन इनवाइट द सेम पर्सन फॉर सबमिटिंग एन मैन्युस्क्रिप्ट ऑल्सो। सो जर्नल्स के लिए विन विन सिचुएशन है एंड ऑथर के लिए भी विन विन ही है, आई आई शुड से दिस। अगर बाई चांस अगर आपका कोई नोन पर्सन है और उसी के पास में चला जाता है रिव्यू के लिए, तो यू कैन रिक्वेस्ट देम टू बी लिटिल लीनियंट, थोड़ा लीनियंसी हो सकती है, तो दैट माइट हेल्प यू, राइट? बट प्लीज बी केयरफुल कि आपके सब्जेक्ट एरिया का ही बंदा हो जिस सब्जेक्ट एरिया पे आपने अपना मैन्युस्क्रिप्ट लिखा है, तो अदरवाइज दे विल स्ट्रेट फॉरवर्ड दे विल रिजेक्ट, राइट? अच्छा, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे आता है ओम्बड्समैन का। कई बारी जो ऑथर है वो डाउट रहता है कि भाई ये पता नहीं मेरा आर्टिकल जो है मैंने 3 महीने हो गए कोई मुझे रिप्लाई नहीं आ रहा, कुछ नहीं हो रहा, होम टू कनेक्ट। कनेक्ट करने का सबसे पहला तरीका तो है आपका एडिटर से बात करिए, अगर आपको लगता है एडिटर भी आपको रिप्लाई नहीं कर रहा है तो ज्यादातर पब्लिशर्स ने अपना ओम्बड्समैन लगा हुआ होगा, राइट? तो ओम्बड्समैन के पास जाके आप कंप्लेन कर सकते हैं, बट स्टिल ओम्बड्समैन से भी बहुत ज्यादा उम्मीद ना रखें, और जितने भी अच्छी क्वालिटी के जर्नल्स हैं दे विल गेट योर मैन्युस्क्रिप्ट प्रॉपरली रिव्यू, और जितने भी रिव्यूज आपको आते हैं फर्स्ट रिव्यू सेकंड रिव्यू, तो दे विल बी हैविंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सजेशंस, सो दोस सजेशंस दैट नीड टू बी प्रॉपरली टेकन केयर ऑफ, राइट? ये छोटा सा हैक बता दूंगा आप लोग को, शायद काम आएगा। आपने जो अपना जर्नल आइडेंटिफाई किया है, जर्नल आपने आइडेंटिफाई किया है कहाँ से, अपने जर्नल की साइट को विजिट करके, अपने एडिटर भी तो पता लगा एडिटर कौन कौन है, एडिटर का नाम अगर आपको मिल जाता है तो डेफिनेटली चांसेस हैं कि वो एडिटर उसी डोमेन का होगा, अगर आप मैनेजमेंट का जर्नल ढूंढ रहे हैं तो एडिटर भी मैनेजमेंट का ही होगा। एक अच्छा तरीका क्या है, ये ट्रिक है, इट मे वर्क, कि आप उस पर्सन के गूगल स्कॉलर साइट पे जाएं या रिसर्च गेट पे चले जाएं, पता लगाएं कि इस पर्सन के खुद के कितने पब्लिकेशंस हैं, और अगर उसका जो पब्लिकेशन एरिया आपसे भी मैच कर जाता है तो उनके दो तीन पेपर्स को साइटेशन दे दें अपने आर्टिकल में, अपने आर्टिकल में एडिटर के पेपर्स को साइटेशन दे दें, इट इज ऑलवेज ए गुड आइडिया। एडिटर में ऑल्सो भी टेम्पटेड, देखो
चाहे साइटेशन मेरे कितने भी अच्छे क्यों ना हो, बीइंग एन एडिटर आल्सो, अगर मेरे 10-20 हज़ार साइटेशन भी हैं और मुझे लग रहा है कि एक नया मैन्युस्क्रिप्ट आ रहा है जो कि मेरे आर्टिकल को ऑनर कर रहा है, साइटेशन का मतलब होता है ऑनर करना, वी आर एक्चुअली रिकॉग्नाइजिंग समबडीज वर्क इन द सेम डोमेन, तो अगर आपने साइटेशन दिया है तो वहाँ पे थोड़ा सा माइलेज आपको मिल सकता है। आई एम नॉट सेइंग कि 100% काम करेगा, बट हाँ कुछ ना कुछ तो कॉन्ट्रीब्यूट करेगा, सो वी शुड टेक केयर ऑफ दैट। So, how much time do we have? How much time do we have? I request the organizers to please mention in the chat. Please mention in the chat how much of time we have. Because इसी के according मैं आगे चलता हूँ. तो 1 बजे तक का time है, देवेंद्र जी. देवेंद्र जी, do we have the time till 1 PM? जी बताएं सर. ओके ओके 1 PM तक का हमारे पास टाइम है, ठीक है, तो अकॉर्डिंगली आई विल मैनेज माय टॉक। ओके, तो फेयर रिव्यू प्रोसेस की हमने बात कर ली और ओम्बड्समैन तक आप जा सकते हैं अगर कुछ गड़बड़ लगे तो, दैट इज आल्सो पॉसिबल। रिस्पॉन्सिव एडिटर्स होने चाहिए और ट्रांसपेरेंट डिसीजन मेकिंग प्रोसेस हो, तो जो भी आपके पास रिजेक्शन भी अगर आता है तो भी या उसमें प्रॉपर जस्टिफिकेशन दिया होगा तो प्लीज चेक इट वेरी वेरी पॉजिटिवली एंड मेक दोज मॉडिफिकेशंस इन योर मैन्युस्क्रिप्ट। बिकॉज जो रिव्यूअर है उसने अपना टाइम लगाया, आपका आर्टिकल स्टडी किया, उसने कमियां ढूंढी, कमियां अगर उसने निकाल के कुछ अच्छा सजेशन दिया है तो वी शुड इनकॉर्पोरेट देम, वी शुड नॉट लूज द हार्ट, वी शुड टेक इट वेरी पॉजिटिवली एंड रीसबमिट द पेपर टू ए न्यू जर्नल और मे बी द सेम जर्नल ऑल्सो इफ वी आर एबल टू डू दैट क्वालिटी मॉडिफिकेशन। अच्छा, बहुत सारे जो एडिटर, बहुत सारे जो पब्लिशर्स हैं, दे विल ऑफर यू एडिशनल सर्विसेज, जैसे कि कुछ लोग आपको कहते हैं कि हम आपकी ग्रामेटिकल इश्यूज को ठीक करा सकते हैं या फिर हम आपको जो है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस में भी हेल्प कर सकते हैं, तो दीज आर द एडिशनल सर्विसेज विच आर प्रोवाइडेड बाय पब्लिशर्स टू मेक एक्स्ट्रा मनी, तो यू इट इज टोटली योर ओन डिसीजन इफ यू वॉन्ट टू गो फॉर इट। इसका मैंने कोई सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट मैंने नहीं देखा इसका। प्रीतम जी, यू आर हैविंग सम क्वेरीज, यू कैन राइट इन द चैट प्लीज। ओके, आई विल वेट फॉर द क्वेरीज इन द चैट बॉक्स। एक ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, रेगुलर पब्लिकेशन होना चाहिए आपका जो आर्टिकल, जो जर्नल है, जिस जर्नल को आप पब्लिश करने जा रहे हैं तो वहां पे रेगुलर पब्लिकेशन है। पता चला कि लास्ट के 2 इश्यूज तो आए ही नहीं है, सब कुछ अच्छा है बट 2 इश्यूज नहीं आया, 1 इशू नहीं आया, लेट हो गया, क्यों हो गया लेट, देयर माइट बी सम एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज। अब एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज किसके हैं, जर्नल के, ऑथर की क्या गलती है, इफ यू आर सबमिटिंग योर पेपर टुडे इट माइट गेट स्टक फॉर अनदर 5 months, 6 months और मे बी 1 ईयर, बट द रिसर्च स्कॉलर्स कैन नॉट वेट फॉर सो लॉन्ग, सो वी शुड बी वेरी केयरफुल टू चेक द रेगुलर पब्लिकेशन। चलिए और आगे बढ़ते हैं, पीयर रिव्यू की हमने बात कर ली, एक्सेप्टेंस रेट, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि किस तरह का आपका जो पेपर है उसका एक्सेप्टेंस रेट क्या है, तो जितनी भी अच्छी क्वालिटी के आपके जर्नल्स हैं दे विल आल्सो मेंशन कि उनकी एक्सेप्टेंस रेट कितनी है। सो इफ दे आर गेटिंग लाइक 100 सबमिशंस, सो मे बी 10 पेपर्स आर गेटिंग एक्सेप्टेड और 20 पेपर्स आर गेटिंग एक्सेप्टेड, सो परसेंटेज वाइज इट माइट बी गिवन ऑन द जर्नल वेबसाइट, सो वी शुड बी वेरी केयरफुल कि एक्सेप्टेंस रेट बहुत ज्यादा लो नहीं होना चाहिए। पता चला कि वो 2% पेपर्स को ये एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसका मतलब क्या हुआ कि मैं तो एज ए बिगिनर अगर मैं सबमिट कर रहा हूँ तो वहाँ तो फेलियर के चांसेस ज्यादा हैं, सक्सेस के चांसेस कम है, सो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट। बट हाँ, जैसे जैसे आप लोग ग्रो करते चले जाएंगे, व्हेन यू आर हैविंग मोर एंड मोर कॉन्फिडेंस इन योर ओन पब्लिकेशन, देन यू कैन टेक चांस विद द जर्नल्स विच आर हैविंग वेरी वेरी लो एक्सेप्टेंस रेट ऑल्सो। बट ये एक अच्छी चीज ये है कि अगर आपका आर्टिकल एक अच्छी लैंग्वेज में लिखा है, एक नया कॉन्सेप्ट लेके आता है, प्रॉपर एविडेंसेस के साथ है, डेटा वगैरह एनालिसिस अगर आपने ठीक से किया हुआ है और उसका इंटरप्रिटेशन आपने ठीक किया हुआ है तो डेफिनेटली द चांसेस ऑफ एक्सेप्टेंस विल बी हाई। इंडेक्स जर्नल की भी हम बात कर चुके हैं, तो अभी थोड़ा सा हम आ जाते हैं, अभी इम्पैक्ट फैक्टर को लेकर क्वेरी आ रही है कई लोगों की और कुछ टेक्निकल चीजें भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले इम्पैक्ट फैक्टर की बात कर लेते हैं, विच इज डन बाय एसजेआर इम्पैक्ट इंडेक्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है बिकॉज इम्पैक्ट फैक्टर भी ना कई कई एजेंसीज ने अपने लगाए हुए हैं,
सबका अपना अपना इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने का तरीका है। तो SJR जो इम्पैक्ट फैक्टर है, इट वर्क्स जस्ट लाइक गूगल पेज रैंक। शायद गूगल पेज रैंक के बारे में कुछ लोग को आइडिया होगा, प्लीज टेल मिनिमम गैप बिटवीन पेपर्स टू पब्लिश। कोई कोई गैप की जरूरत नहीं है, आप डेली एक पेपर निकालिए, नोबडी स्टॉप्स यू, इट इज टोटली अप टू योर ओन कैपेसिटी। ओके, सो गूगल पेज रैंक क्या करता है कि आपका जो वेबसाइट है उस वेबसाइट को कितनी बाकी वेबसाइट्स रेफर करते हैं उसको हम रैंकिंग बोलते हैं। उसी के बेसिस पे गूगल को पता लगता है कि एक पर्टिकुलर वेबसाइट कितनी क्रेडिबल है, कितनी पॉपुलर है एक पर्टिकुलर टॉपिक के लिए। बिल्कुल ऐसे ही अगर आपका रिसर्च पेपर, बाकी के रिसर्च पेपर्स भी इसको अगर साइटेशन दे रहे हैं, बाकी के लोग भी आपके पेपर को रेफर कर रहे हैं, तो दैट इज एक्चुअली इम्पॉर्टेंट फॉर शोइंग द वैल्यू ऑफ ए पर्टिकुलर जर्नल और ए पर्टिकुलर मैन्युस्क्रिप्ट। सो नॉट ऑल द साइटेशंस आल्सो कैरी द सेम वैल्यू, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। SJR के केस में ये देखता है कि आपके जर्नल में एक पर्टिकुलर जर्नल के पेपर्स को बाकी के कौन से वाले जर्नल साइटेशन ज्यादा दे रहे हैं। अगर पुअर क्वालिटी के जर्नल्स आपके जर्नल को साइटेशन देते हैं तो उसकी वैल्यू कम है। अगर खुद एक अच्छा जर्नल, जो अच्छी क्वालिटी का जर्नल है, अच्छे इंपैक्ट फैक्टर वाला जर्नल है, वो आपको साइटेशन दे रहा है तो उसकी वैल्यू ज्यादा है। तो SJR में क्या करता है, ये रिलेटिव ग्रेडिंग करता है। मान लीजिए कि एक इंपैक्ट फैक्टर जिसका खुद का जर्नल का 6 है और वो वाले जर्नल के आर्टिकल्स आपके जर्नल के आर्टिकल्स को साइटेशन दे रहे हैं तो उनकी वैल्यू ज्यादा होगी, लोअर वैल्यू वाले जो होंगे उनकी साइटेशन की वैल्यू कम होगी। साइटेशन यहाँ जो कैलकुलेट किया जाता है, यहाँ साइटेशन जो है वो 3 साल का कैलकुलेट करते हैं। एक JCR के नाम से आता है, जर्नल साइटेशन रैंकिंग, JCR, वहाँ पे 2 साल की रैंकिंग होती है, 2 साल का साइटेशन काउंट किया जाता है। यहाँ पे जो साइटेशन है SJR के केस में ये 3 इयर्स का होता है। और ये होता कैसे है, हम ये चेक करेंगे कि उन 3 साल के अंदर कितने आर्टिकल्स पब्लिश किए गए और कितने साइटेशंस मिले। तो नंबर ऑफ साइटेशंस रिसीव्ड डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ पेपर्स पब्लिश्ड, दैट इज द सिंपलेस्ट फॉर्मूला कैलकुलेटेड यूज्ड फॉर इंपैक्ट इंडेक्स। तो इंपैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने का बिल्कुल आसान तरीका यही है। और देखिए जो यहाँ पे सेकंड लास्ट पैरा में दिया था, साइटेशन पीरियड इज 3 इयर्स फॉर SJR, 1 ईयर लॉन्गर देन JCR, एंड इट कैन बी कैलकुलेटेड ऑन ए ईयरली बेसिस, राइट। और स्कोपस में जो कैलकुलेशन है वो 1996 से भी चलती है, तो वी कैन आइडेंटिफाई दैट। तो ये हमारे पास JCR का फॉर्मूला जो भी हम बात कर रहे थे, तो यहाँ पे 2 साल का ही चेक करते हैं और SJR के केस में 3 इयर्स का होता है। तो JCR में क्या कह रहे हैं, सिंपल फॉर्मूला, टोटल नंबर ऑफ साइटेशंस रिसीव्ड इन द प्रीवियस 2 इयर्स डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स पब्लिश्ड इन दोस प्रीवियस 2 इयर्स। ये बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है इंपैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने का। ये वेब ऑफ साइंस की वेबसाइट देख लेते हैं, वेब ऑफ साइंस में बताया हुआ इंपैक्ट फैक्टर कैसे कैलकुलेट हो रहा है। यहां बता रहा है ए मतलब क्या है, साइटेशंस इन 1992 टू द आर्टिकल्स पब्लिश्ड इन 1992-1991। 1990 से 91 के बीच में जो आर्टिकल्स पब्लिश हुए उसको 1992 में कितने साइटेशंस मिले। बी क्या है, सेल्फ साइटेशन, मतलब उसी जर्नल के जो बाकी पेपर्स आए उन्होंने उसी जर्नल को कितनी बार साइटेशन दिया, उसको बी बोल देते हैं। तो नेट कैसे कैलकुलेट कर रहा है, सेल्फ साइटेशन को माइनस कर देता है। तो सी क्या है, सी इज ए माइनस बी, मतलब 1990-1991 के बीच में जो आर्टिकल पब्लिश हुए उनको 1992 में जाके कितने साइटेशंस मिले माइनस सेल्फ साइटेशंस डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स दैट वाज पब्लिश्ड इन 1990-91। ये कैलकुलेशन आएगी ई इक्वल टू रिवाइज इंपैक्ट फैक्टर सी डिवाइडेड बाय डी। सी क्या है, ए माइनस बी, ए माइनस बी मतलब सेल्फ साइटेशन हटा के टोटल साइटेशन कितने हुए डिवाइडेड बाय टोटल आर्टिकल्स कितने पब्लिश किए थे। तो अब आप ये मान लीजिए 1990 से लेकर 91 तक हमने हमारे जर्नल को 100 साइटेशंस मिले, जिनमें से 100 में से 10 साइटेशंस हमारे खुद के जर्नल के ही थे, तो 10 को हटा देंगे तो बचे 90। और हमने टोटल कितने आर्टिकल्स पब्लिश किए उस 1990 से लेकर 1991 के बीच में, मान लीजिए हमने 50 आर्टिकल्स पब्लिश किए, तो नंबर ऑफ साइटेशंस हुए हमारे नेट 100 में से 10 गए तो 90 डिवाइडेड बाय 40, so that will become my revised impact factor JCR for web of science।
आई होप इट इज क्लियर टू ऑल इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने का तरीका. ओके ओके सो आई एम गेटिंग यस नाउ फाइन. ये JCR का है बिल्कुल ऐसे ही. थॉमसन न्यूटर्स का जो इम्पैक्ट फैक्टर है उसकी भी वैल्यू बहुत हाई फाई है, उसी को लोग ज्यादा मानते हैं. तो SCI का इम्पैक्ट फैक्टर हो, एक ये आपके पास में हो गया JCR का, और इसके अलावा भी कई सारे इम्पैक्ट फैक्टर मार्केट में चलते हैं. अच्छा, एक ये बड़ा रेड कलर से मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है, जर्नल्स विद हाई इम्पैक्ट फैक्टर ऑल्सो टेंड टू हैव हायर रिजेक्शन रेट. क्यों? जिस जर्नल का खुद का इम्पैक्ट फैक्टर हाई है, मान लीजिए उसके हर आर्टिकल को 5-5 साइटेशन ऑन एन एवरेज मिल जा रहे हैं, तो वो कह रहा है कि भी अगर मैं पुअर क्वालिटी का पब्लिकेशन अगर ले लेता हूँ, पुअर क्वालिटी का मैं इस पे ऐड कर लूंगा, तो उसके तो साइटेशन आएंगे नहीं, उसकी वजह से मेरी ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है जर्नल की वो डाउन चली जाएगी. तो मेरे जर्नल का इम्पैक्ट फैक्टर डाउन चला जाएगा बिकॉज ऑफ द पुअर क्वालिटी पब्लिकेशन. तो दे आर एक्स्ट्रा केयरफुल. तो जितने भी जर्नल्स का इम्पैक्ट फैक्टर ज्यादा है, सो दे विल हैव द टेंडेंसी टू रिजेक्ट द आर्टिकल्स इफ दे आर नॉट मीटिंग द क्राइटेरिया. सो दे आर नॉट रेडी टू एडजस्ट फॉर एनीथिंग एवरेज क्वालिटी. एवरेज क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज ये नहीं करेंगे. सो वी नीड टू बी वेरी केयरफुल अबाउट इट. एच इंडेक्स शायद पढ़ा होगा आप सभी लोगों ने, काफी लोग को पता भी होगा एच इंडेक्स होता क्या है. एक बारी बता दीजिए, चलिए एच इंडेक्स होता क्या है देख लेते हैं, कितने लोगों को क्लैरिटी है, कितने लोगों को डाउट है. चैट में आ जाइए. वॉट इज एच इंडेक्स, प्लीज आंसर. एच इंडेक्स नो आंसर, नहीं पता है तो नो कर दीजिए चैट में आके, कम से कम पता तो लगे. ओके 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 नॉट एन इशू. पर्टिकुलर ऑथर का भी होता है, नीरज कह रहे हैं, और जर्नल का भी होता है, करेक्ट. ओके चलिए मैं आपको पहले एच इंडेक्स दिखा देता हूँ, तो एच इंडेक्स से और क्लैरिटी आ जाएगी. ये हमारे पास में है, अच्छा एक और यहां से भी शिमागो की वेबसाइट हमने 2 दिन पहले भी जब हम वर्कशॉप कर रहे थे तो बात कर रहे थे इसका. अच्छा एक ही हमने अभी जर्नल की साइट ओपन की थी ना ABDC वाली, तो दैट इज आल्सो ओपन. तो पहले एक बारी में वो आपको ABDC वाली लिस्ट दिखा देता हूँ, फिर हम चलते हैं अपना एच फैक्टर की तरफ, एच इंडेक्स की तरफ. ये देख लीजिए, ये हमने निकाला था मैनेजमेंट के जितने भी आर्टिकल, जितने भी जर्नल्स हैं मैनेजमेंट एरिया के, ABDC लिस्टेड. तो जो सबसे पहले जो क्वेरी मुझे चैट में मिली थी, किसी ने लिखा था कि हाउ डू आई फाइंड आउट विच इज द बेस्ट जर्नल. तो बेस्ट जर्नल की डेफिनेशन ये है, जितना मुझे समझ आया स्पेशली मैनेजमेंट एजुकेशन में, तो यही है. इम्पैक्ट फैक्टर से भी पता लग जाता है, इम्पैक्ट फैक्टर से भी ज्यादा और ज्यादा स्क्रूटनी है वो यहाँ पे है. ये देख लीजिए, यहाँ काफी आपको क्लैरिटी मिल जाएगी. फील्ड ऑफ रिसर्च, ये फील्ड इन्होंने अपना खुद का बना रखा है, तो अलग अलग जो डोमेन दिए हुए हैं, जैसे 1503 मैनेजमेंट का है शायद, और 1402 जो है इकोनॉमिक्स का है. यहाँ पे आपके पास यार आए इसको हम बोल देते हैं आपका ISSN नंबर, ISSN ऑनलाइन का भी आपके पास. और ये जो है ना, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, दिस वन रेटिंग. तब आपको अगर बाई चांस पता लगाना है कि मैनेजमेंट एजुकेशन से रिलेटेड मैं बात कर रहा हूँ, कंट्रोल F, मार्केटिंग में कौन कौन से जर्नल्स अच्छे हैं, सिंपल यहाँ फिल्टर लगा के भी कर सकते हैं हम लोग. सिंपल फिल्टर यहाँ लगा लेते हैं, लिस्ट हमने डाउनलोड करी ली, और यहाँ पे जाके मार्केटिंग सर्च कर लेते हैं. ये देख लीजिए, ये मार्केटिंग के सारे जर्नल्स आ गए लिस्ट बन के, जो ABDC की लिस्ट में है. अब इसमें एक काम और कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे जाके एक फिल्टर और लगा देते हैं. अगर मैं फ्रेशर हूँ, मुझे लग रहा है कि ज़्यादा मुझे ए और बी कैटेगरी में नहीं जाएगा, तो सी कैटेगरी के जर्नल्स आ गए हमारे पास,
these are the journals which are into C category. And dear friends, सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ कोई भी जर्नल एवरेज क्वालिटी का नहीं है, ये सब अच्छे जर्नल्स हैं। और यहाँ पे अगर ABDC लिस्ट में है तो उस जर्नल में तो आप आंख बंद करके भेज सकते हैं, प्रीडेटरी होने के चांसेस है ही नहीं, और यहाँ से चोरी होने के चांसेस भी ऑलमोस्ट निल हैं। ठीक है, तो ये अब आपको पता लग गया कि ये आपका मार्केटिंग रिव्यू है, वेस्टबर्न पब्लिशर का है, ये पैलग्रेव का है, ये सेज पब्लिकेशन है ना, और एमराल्ड क्या है जर्नल। तो दीज आर द जर्नल्स विच आर गुड फॉर योर पब्लिकेशन इन मार्केटिंग। या फिर मैंने अगर कहा कि मार्केटिंग का नहीं चाहिए तो क्लियर फिल्टर कर देते हैं यहाँ से। और फिर मैंने कहा इकोनॉमिक्स का बता दीजिए, तो जिसके जर्नल के नेम में इकोनॉमिक्स आ रहा होगा तो वो पता लग जाएगा सी कैटेगरी में काफी सारे जर्नल्स आ गए। यस प्लीज। तो ये शीट आपको क्लियर हो गई होगी शायद, फ्रॉम विच जर्नल वी विल स्टार्ट। सर प्लीज टेल इफ वी स्टार्ट विद वेरी फर्स्ट टाइम पब्लिशिंग रिसर्च पेपर इन एजुकेशन फील्ड। तो जैसे अभी हमने बताया कि सबसे आसान तरीका है कि अगर आप स्कोपस की साइट पे जाएं और सिंपल से जर्नल्स आइडेंटिफाई करें, फिर स्कोपस की साइट भी विजिट कर लेंगे अभी एक बारी। चलिए स्कोपस शिमागो की साइट में बता देता हूँ, ये हमारे पास SCIMAGO शिमागो JR.com, ये स्कोपस की ही समझिए वेबसाइट। और यहाँ पे ना कंट्री वाइज रैंकिंग की हुई है, डेवलप्ड बाय शिमागो पावर्ड बाय स्कोपस, तो स्कोपस की सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाती है। जैसे कि एक यहाँ जर्नल है मेरे पास, एक ये जर्नल है मेरा टेक्नोथिक्स, इसमें मेरे दो पेपर्स हैं, सिंपल सा एक जर्नल है, IGA ग्लोबल का जर्नल है। तो यहाँ पे किसी भी जर्नल का आप छोटा सा भी टेक्स्ट लिखेंगे तो यू विल बी एबल टू फाइंड आउट। ये आ गया हमारे पास इंटरनेशनल जर्नल ऑफ टेक्नोथिक्स, आई होप इट इज विजिबल फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको मिल रहा है H Index 12, ये है H, ये अभी हम बात कर रहे थे। एक बार H इंडेक्स में बता देता हूँ, गूगल स्कॉलर की साइट पे चलते हैं, scholar.google.com। किसी भी ऑथर का नाम आपने सर्च कर लेना है, ये हमारे पास आ रहा है एक बंदा, ये देख लीजिए साइट, विकास कुमार, स्टूडेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, ही इज गेटिंग फैंटास्टिक साइटेशंस, दिस पर्सन हैज गॉट 52,000 साइटेशंस। H index है 98, ये 98 क्या कहता है, 98 का मतलब है कि इस मान लीजिए इस पर्सन के कितने पब्लिकेशंस हैं टोटल, पहले चेक कर लेते हैं कितने पब्लिकेशंस हैं। ओवरऑल ये कह रहा है 1 से लेके 20 तक तो आपको दिख रहे हैं, उसके बाद शो मोर करते जाएंगे तो यू विल बी एबल टू सी फर्दर डाउन, ये डेटा आता जाएगा, 100 से ज्यादा जा रहे हैं है ना, 100 से ज्यादा आर्टिकल्स इस पर्सन के, 200 से भी ज्यादा है। तो इन 200 आर्टिकल्स में इस पर्सन को कितने साइटेशंस मिले हैं, साइटेशंस आ रहे हैं हर एक आर्टिकल के सामने लिखा हुआ 800 747। तो यहां ये चेक करता है कि नंबर ऑफ आर्टिकल्स एंड नंबर ऑफ साइटेशंस फॉर ईच आर्टिकल, तो जहां जाके क्रॉस सेक्शन बनेगा, जहां जाके क्रॉस सेक्शन बनेगा दैट विल बी कॉल्ड द H इंडेक्स। मान लीजिए इसके 500 आर्टिकल्स हैं, 500 आर्टिकल्स के सब के साइटेशंस कितने कितने हैं वो सब लिस्ट बनी हुई है। अब इस पर्सन का 98 आ रहा है H इंडेक्स, इसका मतलब क्या हुआ, दिस पर्सन हैज गॉट 98 आर्टिकल्स विच हैव मिनिमम 98 साइटेशंस। अगर किसी पर्सन का H इंडेक्स 10 आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, दिस पर्सन हैज गॉट 10 आर्टिकल्स विच हैव गॉट मिनिमम 10 साइटेशंस। तो बिल्कुल यही एच इंडेक्स स्कोपस भी बनाता है, यही एच इंडेक्स आपको गूगल ने भी बनाया, यही एच इंडेक्स आपको रिसर्च गेट में भी मिलेगा। तो एच इंडेक्स का मतलब समझ आ गया है, वो
एच इंडेक्स से आपकी जो आर्टिकल्स हैं उनकी क्वालिटी का पता लगता है। अगर किसी पर्सन ने 100 आर्टिकल लिख दिए बट उसके ऊपर साइटेशन आई नहीं दे तो फायदा क्या हुआ लिखने का। तो एच इंडेक्स जैसे ही आपका मूव करना शुरू होगा 1, 2, 3, 4 जितना आगे चला जाएगा उसका मतलब आपका जो ओवरऑल जो पब्लिकेशंस हैं वो सारे के सारे अच्छी क्वालिटी के पब्लिकेशंस हैं। 98 का एच इंडेक्स होना तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। सो आई आई कॉन्ग्रेचुलेट दिस ऑथर विकास कुमार हु शोज दैट दिस पर्सन इज स्टूडेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन। आई एम नॉट श्योर हाउ दिस पर्सन हैज कम टू दिस पर्टिकुलर कैटेगरी। बड़ी मेहनत की होगी तब जाके 98 तक पहुंचा है। ओके सर, व्हाट वी डू इफ द पब्लिशर नॉट रिस्पॉन्डिंग, नीदर एक्सेप्ट और नॉट रिजेक्ट। मेरे ख्याल से तो इस पर्सन को आप थैंक यू बोल दें, जो आपके पब्लिशर हैं उनको, ओम्बड्समैन को भी आप लिख सकते हो जो पब्लिशर है। पब्लिशर की वेबसाइट पे जाके आपको पता लग जाएगा कि आपको कहाँ पे कंप्लेन करनी है और वहां से आप विदड्रॉ कर लीजिए अपना पेपर एंड यू शुड रीसबमिट टू द अदर जर्नल। साइटेशन और एच इंडेक्स मैंने अभी अभी बता दिया है। साइटेशन आपको एक ओवरऑल कितने साइटेशन, कितने मान लीजिए आपके 100 पब्लिकेशंस हैं तो जैसे इस पर्सन के दिखा रहा था ना 52,000 साइटेशंस हैं, मतलब कि बाकी के 52,000 लोगों ने इसके आर्टिकल्स को साइटेशन दिया है। दैट इज कॉल्ड सिंपल साइटेशन। बट वो 52,000 के 52,000 हो सकता है कि किसी को केवल 2 ही आर्टिकल्स में आ गए, इतना अच्छा उसने तो पेपर लिख दिया कि 52,000 साइटेशन एक ही पेपर के आ गए, बट बाकी के आर्टिकल्स का क्या, क्या वो क्वालिटी थे या नहीं थे। उसकी क्वालिटी वेरीफाई करने के लिए एच इंडेक्स चलता है। एच इंडेक्स क्या कहता है, नंबर ऑफ पेपर्स विद द सेम नंबर ऑफ साइटेशंस। अगर आपके 98 आ रहा है इस बंदे का तो मतलब 98 पेपर्स इस बंदे ने इतने अच्छे लिखे हैं जिनको 98 या उससे ज्यादा साइटेशंस मिले हैं। ठीक है जी, तो जितना मुझे समझ आता है कि अगर किसी का एच इंडेक्स 5 भी है और वो बंदा साल 2 साल 5 साल से अगर रिसर्च पेपर लिख रहा है तो 5 इज ऑल्सो गुड। बट एक अच्छी बात यह है कि जैसे जैसे आपके नंबर ऑफ पब्लिकेशन बढ़ते चले जाते हैं ना तो एच इंडेक्स भी आपका आगे भागता है, बिकॉज आप पॉपुलर होते चले जाते हैं, लोग आपके वर्क को पूरा स्टडी करते हैं एंड इट इज ऑलवेज अ गुड आइडिया टू हैव योर योर प्रोफाइल ऑन ऑल द रिसर्च वेबसाइट्स। लाइक स्कोपस में भी आपकी खुद की प्रोफाइल होनी चाहिए, रिसर्च गेट में भी आपका होना चाहिए और ऑर्सिड में भी आपको अपनी प्रोफाइल बना लेनी चाहिए। तो जितने आप अपनी ऑर्सिड आईडी को पॉपुलर करेंगे, रिसर्च गेट को पॉपुलर करेंगे, उतने ज्यादा साइटेशंस आपको मिलते चले जाएंगे। सो दैट इज ऑलवेज अ गुड आइडिया। तो एच इंडेक्स वाला कॉन्सेप्ट भी मुझे लगता है कि कुछ क्लियर हो गया होगा, इंपैक्ट फैक्टर भी क्लियर हुआ होगा। नेशनल इंटरनेशनल, तो ऑब्वियसली हम इंटरनेशनल की तरफ ही ज्यादा भागते हैं, और मल्टी कंट्री वाला अगर रहे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। क्वार्टाइल्स, क्वार्टाइल का कॉन्सेप्ट भी ये स्कोपस की साइट पे चलता है। अच्छा, मैं आपको शिमागो की साइट दिखा रहा था तो वहीं पे मैं क्वार्टाइल भी दिखा देता हूँ। ये शिमागो की साइट है, यहाँ पे आपको पता लग रहा है कि इसके सिमिलर आर्टिकल्स कौन, सिमिलर जर्नल्स कौन कौन से हैं, वो भी इसने दिखा दिया यहाँ। और ये एसजेआर जो रैंकिंग अभी हम बात कर रहे थे ना, एसजेआर जिसमें कह रहा है कि भी ओवरऑल कितने क्रेडिबल जर्नल्स आपके पेपर्स को साइटेशन देते हैं। एसजेआर में क्या है, क्रेडिबिलिटी का भी देखता है कि बाकी के जो साइटेशन है वो कहाँ से आए, तो डेफिनेटली इसका स्कोर कम रहता है कंपेरेटिवली। ये साइटेशंस पर डॉक्यूमेंट, ये आ गया साइटेशन पर डॉक्यूमेंट जर्नल के लिए। ये दिखा रहा है कि जो जर्नल है इसका लास्ट 2 ईयर्स का अगर हम डेटा चेक करते हैं तो ये डार्क ब्लू कलर की जो लाइन है ये कह रही है 0.9 के थोड़ा सा नीचे, 0.8 मान लीजिए, 0.857, तो साइटेशन इसके ठीक ठाक है, 0.857 है। बहुत अच्छा जर्नल भी नहीं है तो बहुत ही खराब भी नहीं है। इसमें भी यहाँ दिखा रहा है आपको टोटल साइटेशन कितने आए थे और सेल्फ साइटेशन, जो हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे ना, सेल्फ साइटेशन अपने ही जर्नल में कितने साइटेशन हैं, तो बहुत कम है, नेग्लिजिबल दिखा रहा है, एक एक दो दो ही आ रहे हैं हर साल। और ओवरऑल जो है देखिए 2020 में 44 साइटेशन आए इस जर्नल को, उनमें से 2 माइनस कर दिए तो कितने रह गए, 42 रह गए एक्सटर्नल साइटेशन पर डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे
Sir, please check the audio. Saurabh, sir. Saurabh, sir, are you on? Am I audible to you? Scholars, please wait a moment. Maybe some technical problem is there on Saurabh sir's part. I hope I am audible to you. Yeah, yeah. Yes, sir. Okay. So let us continue. तो ये एसजीआर की साइट से आपको क्वार्टाइल के बारे में भी थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि आपका जो जर्नल है वो Q1, Q2, Q3, Q4 में जाता है. तो Q1 हमें डेफिनेटली टॉप जो 25% जर्नल्स हैं दे विल बी देयर. सो विल बी एबल टू आइडेंटिफाई कि जर्नल आपका जो है स्कोपस के बाकी के जर्नल्स के कंपेरिजन में कैसा है. तो डेफिनेटली वी शुड ट्राई फॉर Q1 कैटेगरी. तो एसजीआर की साइट पर जाकर आपको पता लग जाता है. और कुछ जर्नल्स की साइट मैंने जो स्क्रीनशॉट यहाँ लगा रखे हैं, जर्नल ऑफ इंटरेक्टिव मार्केटिंग, ये अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था. सो साइट स्कोर 6.62, इंपैक्ट फैक्टर इज देयर. पब्लिकेशन टाइम भी बता रहा है. इसकी साइट पे आप जाते हैं तो पता लग जाता है कि भी पिछले 4-5 साल में कितना समय लगा देता है. तो एवरेज इट इज शोइंग अराउंड 15 वीक्स इट इज शोइंग ऑन एल्सवियर साइट फॉर दिस पर्टिकुलर जर्नल, जर्नल ऑफ इंटरेक्टिव मार्केटिंग. सो यू विल हैव ए फेयर आइडिया कि कितना समय लगेगा. एक क्लिक करेंगे आप, इसके लिंक सारे लाइव हैं. आई विल बी शेयरिंग द पीपीटी विद ऑल ऑफ यू. ये एमराल्ड की साइट जो भी थोड़ी देर पहले हमने विजिट की थी, तो हमें पता लग रहा है इसका साइट स्कोर वगैरह कितना है, इंडेक्सिंग वगैरह पता लग गया, रिलेटेड जर्नल पता लग गया. अच्छा, अब आ जाते हैं फटाफट से अपना एक और इम्पोर्टेंट टूल हम डिस्कस कर लेते हैं, दैट इज कॉल्ड जर्नल फाइंडर. तो डियर फ्रेंड्स, लगभग सारे पब्लिशर्स के अपने बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नल फाइंडर टूल बने हुए हैं. तो शुरुआत हम करेंगे स्कोपस से कर लेते हैं. स्कोपस की साइट पे गए, सोर्सेस पे क्लिक किया और यहां पे अब आपके पास में पता लग गया 42,000 रिजल्ट्स हैं. ये सारे सोर्सेस हैं. सोर्सेस में क्या है, जर्नल्स भी होंगे, बुक्स भी होंगे, केस स्टडीज वगैरह सब कुछ होंगे. ठीक है, अब मैंने कहा कि मुझे यहाँ पता लगाना है क्या टाइटल के बेसिस पे या सब्जेक्ट एरिया के बेसिस पे. सब्जेक्ट एरिया जैसे मैंने कहा कि मुझे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में क्या लेना है, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स के देखने हैं और कंप्यूटर साइंस के देखने हैं और बिजनेस मैनेजमेंट एंड अकाउंटिंग में MIS का देखना है. दीज आर द 3 एरियाज दैट आई वॉन्ट टू सी. फिल्टर हो गया अपने 2790 रिजल्ट्स आर देयर. फिर हम लेफ्ट साइड से यहाँ क्वार्टाइल भी देख सकते हैं कि कौन से अच्छी क्वालिटी के जर्नल्स हैं. तो फर्स्ट क्वार्टाइल, सेकंड, थर्ड, फोर्थ. सोर्स टाइप में हम बता सकते हैं जर्नल्स ही देखने हैं क्योंकि पेपर तो जर्नल में भेजना है ना. तो बुक्स वगैरह हटा दीजिए तो प्रोसीडिंग्स वगैरह हट जाएंगी सारी. तो 200-300 प्रोसीडिंग्स वगैरह थी हटा दिया, अब ये जर्नल्स रहेंगे 2400 समथिंग. अब आ जाते हैं हम इधर, यहां से आपको पता लगेगा साइट स्कोर कितना है. तो बहुत ज्यादा साइट स्कोर होगा तो वहाँ चांसेस एक्सेप्टेंस के थोड़े कम हो जाते हैं मेरे. यहाँ कम कर देता हूँ. ओके, तो काफी सारे जर्नल्स ऐसे हैं जिनका साइट स्कोर वगैरह का डाटा आया नहीं है, दैट हैज नॉट बीन अपडेटेड. तो हम क्या कर सकते हैं, थोड़ा आगे चलते हैं फोर्थ पेज पे भी बहुत कम डेटा अवेलेबल है. और आगे चलते हैं, ये देखिए 1.5 साइट स्कोर है तो ये ठीक ठाक होगा जर्नल. यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरऑल डॉक्यूमेंट्स कितने थे, 498 17 से लेके 20 के दौरान, और साइटेशन कितने मिले, 740. इसी वजह से 500 और ये करीब करीब 740 मान लीजिए, तो 1.5 साइट स्कोर आ गया. तो दिस जर्नल इज हैविंग क्वाइट ए डिसेंट साइटेशन स्कोर. तो मुझे पता लग गया कि मेरे पर्टिकुलर डोमेन से रिलेटेड कौन से जर्नल्स अच्छे हैं.
सब्जेक्ट एरिया की जगह अगर मैं कह रहा हूँ मार्क, हम टॉपिक टाइटल पे चलते हैं, तो जैसे हम थोड़ी देर पहले सर्च कर रहे थे मार्केटिंग के जर्नल्स बता दीजिए, तो फाइंड सोर्सेस, और यहाँ से ना ये मैंने ये हटा देना है, यहाँ पे सब्जेक्ट कैटेगरी मैंने डाले थे ना पहले अभी, दैट आई विल रिमूव। मार्केटिंग रिसर्च से रिलेटेड, मार्केटिंग, ये मार्केटिंग के सारे जर्नल्स लिख के आ गए, इनमें से मैंने कहा जर्नल ऑफ इंटरनेशनल मार्केटिंग के बारे में बताइए, ये आ गया जर्नल ऑफ इंटरनेशनल मार्केटिंग, 8.1 साइट स्कोर है, हाईएस्ट परसेंटाइल 98 जा रहा है, 93%, सो इट इज क्वाइट ए हाई वैल्यू जर्नल, टोटल साइट पेपर्स इसने पब्लिश किए चार साल में 75, और साइटेशन मिल गए 611, सो ये तो बड़ा हाई फाई जर्नल होगा, क्लिक कर लेते हैं एक बारी and we'll be able to see the further details of this particular journal. क्या हुआ, अटक गया अभी? Okay, तो ये तो हमारे पास में डिटेल चली मिली जाएगी। क्या हुआ, रिपीट योर लास्ट सेक्शन, प्रॉब्लम आ गई इसकी साइट में, ये आ गया जर्नल ऑफ इंटरनेशनल मार्केटिंग। तो यहाँ पे आपको फर्दर कुछ स्टैटिस्टिक्स मिल रहे हैं, यहाँ पे ISSN नंबर भी मिल गया, सब्जेक्ट एरिया भी पता लग गया, और साइट स्कोर पता लग गया 8.1, इधर भी बता रहा था साइट स्कोर, SGR भी बता रहा है आपको, SNIP भी बता रहा है, ये सब आपको स्टैटिस्टिक्स इस जर्नल के बारे में मिल गए, और यहीं से आप इसकी साइट पर भी जा सकते हैं, सोर्स होम पेज क्लिक कर दीजिए एंड यू विल बी टेकन टू द जर्नल वेबसाइट। एक और इंटरेस्टिंग, अच्छा इसको तो आप स्टडी कर लेंगे, बाकी तो यू विल बी एबल टू डू इट, तो अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन का है, तो डेफिनेटली इसका तो साइटेशन वगैरह अच्छा हो गई, ये रिनाउंड जर्नल है, यहाँ पे इसके बाकी डिटेल आपको मिल रही है, कॉल फॉर पेपर वगैरह मिल रहा है सारा, और एडिटर वगैरह की इंफॉर्मेशन मिल रही है, तो यू विल बी एबल टू फाइंड मोर एंड मोर इन्फॉर्मेशन, इम्पैक्ट फैक्टर बता रहे हैं। चलिए हम आगे चलते हैं, एक और एमराल्ड की साइट पे गए, एमराल्ड की साइट पे जाने पे हमारे पास ऑप्शन आता है पब्लिश विद अस, और यहाँ पे फाइंड ए जर्नल, फाइंड ए जर्नल, ठीक है, यहाँ पे फिर से आप अपना डिटेल डाल सकते हैं, कि मान लीजिए मार्केटिंग के जर्नल मुझे एमराल्ड में पता लगाने हैं, आई विल बी एबल टू फाइंड इट हियर, इट विल गिव मी द लिस्ट ऑफ ऑल दोस जर्नल्स व्हिच आर मैचिंग दिस क्राइटेरिया। केवल ओपन एक्सेस देखना चाहते तो ओपन एक्सेस आल्सो यू कैन सी। ओके, एक और यहाँ पे इम्पोर्टेंट था हमारा, जर्नल फाइंडर एमराल्ड, पहले आता था जर्नल फाइंडर का टूल भी था, मैच मैन्यूस्क्रिप्ट, अच्छा मैच मैन्यूस्क्रिप्ट के लिए अब ये पेड अकाउंट मांगने लग गया है, जस्ट वन मोमेंट प्लीज, ओपन दैट वेबसाइट जो कि आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, जस्ट वेट फॉर अ मोमेंट, ये mgl.clarivate.com, ये वेब ऑफ साइंस का जर्नल फाइंडर है खुद का। अब हम यहाँ कहेंगे ऑलरेडी हैव ए मैन्यूस्क्रिप्ट, यहाँ पे आपने क्या करना है मैच मैन्यूस्क्रिप्ट, अच्छा यहाँ ये अकाउंट मांग रहा है, अकाउंट अगर आप दे देंगे यहाँ
अकाउंट, मुझे इसका याद नहीं है अपना, आई होप आई बी एबल टू लॉग इन. नो इट इज नॉट परमिटिंग मी, फॉरगॉटन माय पासवर्ड हियर. Yes, I was able to do it. Yes, now it is done. अब आपके पास अपना कोई मैन्यूस्क्रिप्ट अगर है रेडी, एक बार इसको ओपन कर लेते हैं. मेरी एक मैन्यूस्क्रिप्ट अभी चल रही है तो मैं वही ओपन कर लेता हूँ. अपने मैन्यूस्क्रिप्ट में से आपको करना क्या है, अपना एब्स्ट्रैक्ट कॉपी कर लीजिए और कॉपी करके एब्स्ट्रैक्ट वाली जगह पे डाल दीजिए. और आपका जो आर्टिकल है इसका टाइटल आपने जो डिसाइड किया है वो यहाँ डाल दीजिए. एनालिसिस ऑफ सूटेबिलिटी ऑफ मोबाइल मार्केटिंग कैंप प्लेटफॉर्म्स फॉर मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स, और ये मेरा एब्स्ट्रैक्ट है. फाइंड जर्नल्स. अब मुझे नहीं पता कि कौन सा डोमेन था, क्या था, मैं कुछ नहीं कर रहा. मैं सिंपल कह रहा हूँ कि ये मेरा टॉपिक है, ये मेरा टाइटल है, ये एब्स्ट्रैक्ट है. अब बताइए ये अपने आप इसका जो सॉफ्टवेयर है, स्मार्ट सॉफ्टवेयर अवेलेबल है विच इज एक्चुअली मैचिंग द कीवर्ड्स. कीवर्ड्स आइडेंटिफाई कर लिया, मोबाइल एप्स, मोबाइल स्ट्रेटेजी, ऑनलाइन मार्केटिंग, मोबाइल मार्केटिंग कैंपेन्स, मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स, एंड इट हैज शोन मी द लिस्ट. 31 रिजल्ट्स आर देयर. 31 रिजल्ट्स में से सबसे पहला इसने बताया मुझे सस्टेनेबिलिटी के नाम से जर्नल है, पब्लिशर कौन है इसका, ISSN नंबर क्या है, मैचिंग स्कोर कितना है, मैचिंग स्कोर ठीक है. टूरिज्म इकोनॉमिक्स मैचिंग स्कोर 0.47 आउट ऑफ 1. टूरिज्म एनालिसिस करंट इश्यूज इन टूरिज्म, ये काफी सारे इसने मुझे पब्लिश पेपर्स निकाल के दे दिए. 31 पेपर्स ने आइडेंटिफाई करके दिए. टाइटल A to Z ले लेते हैं. ओके, देयर माइट बी सर्टेन इशू. मैंने कहा मोबाइल मार्केटिंग, मोबाइल ऐप से रिलेटेड दे दीजिए मुझे आप. ये बता रहे हैं आपका एक ये जर्नल है रोमानिया का, जर्नल अप्लाइड इकोनॉमिक्स का, विच इज एक्चुअली हैविंग सम कनेक्टिविटी विद दिस पर्टिकुलर टॉपिक. सो फ्रेंड्स, यू विल बी एबल टू आइडेंटिफाई बेटर जर्नल्स फॉर योर रिसर्च. तो एक तो हमने ये वेब ऑफ साइंस का आपको दिखा दिया. इसके अलावा भी हमारे पास में कुछ और प्लेटफॉर्म्स हैं. Time is also running out. ये Elsevier का है, journalfinder.elsevier.com. You will be able to find out. यहाँ आपको टाइटल देना है, एक्सट्रैक्ट देना है, कीवर्ड्स देना है और फील्ड ऑफ रिसर्च देना है. तो इट विल बी एबल टू गिव यू लिस्ट ऑफ ऑल द जर्नल्स विच आर मैचिंग विद योर डिफाइंड डेटा. यहाँ पे आपको पता लग जाता है साइटेशन स्कोर के बेस पे, साइटेशन स्कोर के बेस पे, इम्पैक्ट फैक्टर के बेस पे, और कितना समय लगेगा, टाइम टू पब्लिकेशन, टाइम टू फर्स्ट डिसीजन. तो यू विल बी एबल टू हैव द कंप्लीट लिस्ट. अच्छा, जो हमने टॉपिक डाला, मान लीजिए रोल ऑफ मार्केटियर्स इन द क्रॉस कल्चरल बिजनेस टू बिजनेस रिलेशनशिप, तो इसने कहा कि दीज आर द 3 मेजर एरियाज दैट वी कुड फाइंड आउट, राइट. इसने यहाँ लिस्ट दे दी हमें कि ये हमारे पास आर्टिकल्स हैं, ये जर्नल्स हैं सारे, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग एंड मैनेजमेंट, तो इन सबका साइटेशन स्कोर इतना है, इम्पैक्ट फैक्टर इतना है, एक्सेप्टेंस रेट कितना है और कितना टाइम लगता है. तो यू विल बी एबल टू हैव ए फेयर आइडिया कि किसी पर्टिकुलर जर्नल को मुझे टारगेट करना चाहिए, कहाँ पे सबमिट करना चाहिए, कहाँ पे नहीं, राइट. तो ये अभी हमने बात करी ली वेब ऑफ साइंस का जो जर्नल फाइंडर है, स्कोपस का भी हमने डिस्कस कर लिया अभी आपके साथ. सब्जेक्ट एरिया वाइज यू विल बी एबल टू आइडेंटिफाई द डेटा. स्कोपस में एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जिसकी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था आपको, कि जिस जर्नल में आप अप्लाई कर रहे हैं तो उस जर्नल के जो एडिटर हैं, एडिटर का काम देखिए कि एडिटर की प्रोफाइल क्या है, एडिटर ने क्या क्या किया हुआ है अब तक. उसकी प्रोफाइल देखने का सबसे अच्छा तरीका मुझे जो लगता है, दैट इज गोइंग टू द ऑथर सर्च. ऑथर सर्च में मान लीजिए आपको मिल रहा है आपको नाम पता लग गया पर्सन का, और अगर यूनिवर्सिटी का नाम पता है तो बहुत अच्छा एफिलिएशन डाल दीजिए. यू विल बी एबल टू फाइंड मोर डिटेल्स. ये क्या कह रहे हैं अभी, और सीट की तो हमें जरूरत नहीं, और सीट हमें नहीं देना, हम यहाँ से करेंगे सर्च. अगर और सीट पता है तो और सीट से आप पता लगा सकते हैं. तो ये हमारे पास आ गए, पूरी लिस्ट बन गए.
तो केवल 20 लोगों का नेम ही हमें दिखाता है, 20 के आगे देखना है तो पेड अकाउंट आपको लेना पड़ता है, तो 20 लोगों की प्रोफाइल आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया समझ में आ जाएगा। सो ये मेरे फ्रेंड हैं और गाइड भी हैं, डॉक्टर विकास कुमार, चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी भिवानी के। क्लिक करेंगे तो वी विल बी एबल टू सी हिज प्रोफाइल, डॉक्टर विकास कुमार। सो ही हैज गॉट 51 डॉक्यूमेंट्स इन स्कोपस। तो थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे ना कि अब इनके जो पेपर्स हैं तो इन पेपर्स को क्लिक कर लीजिए, और इसको अगर आप देना चाहें तो साइटेशन दे दीजिए अपने पेपर में, तो दैट विल बी आल्सो गुड आइडिया। सो ऑथर सर्च इज इम्पॉर्टेंट। अभी बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए, समय के साथ साथ आप लोग जैसे आगे बढ़ेंगे यू विल बी एबल टू एक्सप्लोर मोर डोमेन्स। सो ये हमने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले, शिमैगो की वेबसाइट, आई हैव शोन यू दिस। सो फर्दर यू कैन स्टडी दीज वेबसाइट्स, दे विल गिव यू फेयर आइडिया विच पर्टिकुलर जर्नल इज गुड फॉर यू। वाइले की साइट पे भी आपके पास ये जर्नल मैचिंग का ऑप्शन है, जर्नल फाइंडर का ऑप्शन है, तो यू विल बी एबल टू फाइंड द बेस्ट जर्नल फॉर योर पब्लिकेशन। स्प्रिंगर की साइट पे भी है, journalsuggested.com, springer.com। सो इफ एनी क्वेरीज प्लीज कम टू द चैट बॉक्स, दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइट फॉर टुडे। प्लीज कम टू द चैट बॉक्स इफ यू हैव एनी क्वेरी। वैसे तो आपने साथ के साथ भी क्वेरीज को हैंडल करा है सर, साइमल्टेनियसली सी द चैट बॉक्स आल्सो। So I was trying to keep a check on the chat box and I tried to solve all the queries. I hope you enjoyed the session. और कुछ आपको already knowledge है उसमें, कुछ मैंने कुछ contribute किया होगा। So thank you very much for your patient listening. Thanks from our side, Saurabh sir. काफी practically आपने चीजों को समझाया, आपने मतलब I also hope so कि भाई scholars ने practically चीजों को देखा होगा। It's an interactive session, कोई मतलब for 1.5 hours ऐसा boring नहीं लगा कि हमें theoretically चलता चला गया हो। आपने practically चीजों को सामने लाए हैं और बहुत useful topics को cover करा, जैसे कि बच्चे देखते हैं कि impact factor find out करना है या H index find out करना है, तो it's really very beneficial for them. And still if anyone have any query, they can ask from sir. बट आई ऑल्सो फाइंड के बच्चे कभी कभी क्वेश्चन पूछने में हेजिटेट करते हैं और ऑनलाइन मोड में तो शायद कम करते हैं। yes. बट आपने देखा yes. होगा कि जितने भी बच्चों ने जो भी क्वेरीज लिखी, मैं भी देख रही थी चैट में, जो बच्चे चैट करके पूछ रहे थे तो सर ने साइमल्टेनियसली सारी चैट्स का रिप्लाई करने की कोशिश करी है। बट स्टिल स्कॉलर्स, अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज डोंट हेजिटेट। इंजीनियरिंग से रिलेटेड 100 जर्नल्स हैं, तो 100 जर्नल्स में से 4 कैटेगरीज डिफाइन कर दिए, टॉप के 25, Q1, नेक्स्ट Q2, देन Q3 एंड देन Q4, दैट इज कॉल्ड क्वार्टाइल। तो स्कोपस इंडेक्स्ड जर्नल्स इन ए पर्टिकुलर डोमेन are actually categorized into quartiles. Anything else that I can help you with? Please confirm which site it was for checking journal. You explained at last. I think we are talking about Clarivate. Clarivate Analytics ki site pe aap ja sakte hain. Aur sare links meri PPT mein embed kiye hue hain. I will be happy to share with you all. Maybe, ma'am, do we have 1 minute more? Yes, sir, definitely. You can take. Because I would like to share the PPT here only. यहाँ मेरे पास ऑप्शन आ रहा है, मैं अभी आपको शेयर कर देता हूँ, जिसको भी चाहिए तो you will be able to use this. Please come to the chat, all of you. Please come to the chat. There is a file that I have shared. You may download this, journalfinder.pptx.
please click on the file journalfinder.pptx in the chat itself. Not showing. How is it possible? No problem, sir. You can. Okay. I'll send it by email. Then I'll send it by email to the organizers. Ma'am, you may please share them. Thank you very much, ma'am. That's all from my side. Thank you, sir. May I sign off? Yeah. होप सो के फ्यूचर में भी हम आपसे इसी तरीके से मिलते रहेंगे और हमारी जो भी स्कॉलर्स आल्सो गेट बी बेनिफिटेड विद योर नॉलेज. थैंक यू अगेन सर. थैंक यू वेरी मच. ओके थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच.